وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنحر وأما بنعمة ربك فحدث بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر إن شانئك هو الأبتر إن شانئك هو الأبتر آمنت بالله صدق الله العظيم یوں تراشا نگینہ بنا دیا صحرا کو مسکرا کے مدینہ بنا دیا صحرا کو مسکرا کے مدینہ بنا دیا دونوں جہانوں کے پھولوں کی خوشبو نچوڑ کر دونوں جہانوں کے پھولوں کی خوشبو نچوڑ کر میرے رب نے میرے محبوب کا پسینہ بنا دیا نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ حیدری
मिलाद नबी। साईं साहब को दावत देता हूं कि वो आए और अपनी हाजिरी पेश करें। सल्लल्लाहु अलैका या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह सरदार जे होयो दो जगदा तेरी नौकर कुल काए नाते तेरे कैण थी सूरज मुड़वेंदा तेरे कैण ते होंदिए रात तेरी हाकिम सिफतों सनाया के ए जितनी कदों औकाते अलहम्द तो लैके वल्ला सताई कुरान तेरी बतनाते क्या दुखियां जाके दुखियां गम खुआरा गे हुन खैरे हो यहां के खुशियां नबियानो सरदार आगे हुन खैरे हर दिल चू ए सदा निकली दिलदार आगे हुन खैरे अगे मौत तू डर पिया लगदा हा सरकार आगे हुन खैरे सुभान अल्लाह कौन आया आज दुनिया उते होया गली गली रोशनाया इब्राहिमी गुल चल अंदर अज अजब बहारा आया जिसनु हासल करण दी खातर पिया मक्के भी जो दुहाया आजम लाल हलीमा लै गई हथ मलदियां रह गईया दाया पढ़िए सल्लल्लाहु अलैका या रसूलल्लाह वसल्लम अलैका या हबीबल्लाह। जहां नजरे मोहम्मद का निशाना ठहर जाता है जहां नजरे मोहम्मद का निशाना ठहर जाता है वहीं चलता हुआ सारा जमाना ठहर जाता है वही चलता हुआ सारा जमाना ठहर जाता है गवाह है मस्जिद नबवी की दीवारें के सजदा में जो शानों पर नवासा हो तो नाना ठहर जाता है जो चानों पर नवाता हो तो नाना
ठहर जाता है। जब तक सीन उल्फत की नजर आती है सिदरा पर, नजर आती है सिदरा पर, अपना रुक नहीं सकता, बेगाना ठहर जाता है। अपना रुक नहीं सकता, बेगाना ठहर जाता है। कसम खा कर मैं कहता हूँ के गारे सौ रुपए जाकर, के गारे सौ रुपए जाकर, जमाने भर के यारों का जराना ठहर जाता है। जहां हक को बचाना हो, जहां बातल मटाना हो, जहां बातल मटाना हो, वहां मेरे मोहम्मद का घराना ठहर जाता है। वहां मेरे मोहम्मद का घराना ठहर जाता है। अगर पड़ता नहीं हबशी अजां सोबा की है हाकिम, अजां सोबा की है हाकिम, तो सोबा के लिए सूरज का आना ठहर जाता है। السلام علیک یا سیدی یا نور اللہ والا علی کا وصحابی کا یا سیدی یا رحمت للعالمین سمین محترم، آج کا یہ خوبصورت جلسہ جشن عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم انور کی خوبصورت کوشش، سید عامر ضمیر شاہ صاحب کی خوبصورت مسجد میں انعقاد پذیر ہے۔ بارے لمزل کی بارگاہ میں دعا ہے پروردگار یار، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، نعرہ غوثیہ، عظیم مدائے رسول جناب بن ثاقب عبید نقشبندی صاحب بزم کی رونق بنے۔ پروردگار عالمین کا آنا اپنی پاک بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے۔ سمین محترم، اگر سید سامنے بیٹھے ہوں تو میرا یہ جی چاہتا ہے کہ کربلا والے کا تعارف ہی کرا دیتے ہیں دوستان گرامی قدر، اور میری یہ فطرتی عادت ہے کہ میں قبلہ سید نصیر الدین گولوی کو بڑا پڑھتا ہوں، اور مشن پورا نہیں ہوتا، بیعت بھی اسی آستانے کا ہوں اور سارا کلام لے کر کھڑا ہوں۔ ماشاءاللہ بڑی عنایت ہے آستان گرامی قدر، اور جس جس بزم میں جاتا ہوں میری کوشش یہ ہوتی ہے کہ شاہ جی کو ہر حالت میں پڑھا جائے۔ اپنی خوبصورت حاضری جناب بن چمن بائی کی سماحتو کی نظر کر رہا ہوں، دو اشعار اور پھر پیر جی کا کلام پڑھ کے حضرات محترم میری حاضری مکمل۔ توجہ آپ سب احباب کی مانگ رہا ہوں، میری طرف ہونی چاہیے، ذکر پر توجہ ہونی چاہیے، جب ذکر مصطفیٰ پر توجہ ہو جائے گی تو بگڑی بن جائے گی۔ یہ بینیفٹ والا ذکر ہے دوستان گرامی قدر، بس جس تن من میں سما جائے کیا ہے بندے کو خوبصورتی مل جایا کرتی ہے۔ میں خوبصورت کلام آپ کی مخبتو کی نظر رکھ رہا ہوں، ہے سبا سرکار کی باتیں سنا، پیار سے کہہ دیجئے سبحان اللہ، اے سبا سرکار کی باتیں سنا، سید ال سید ال سید ال سید الابرار کی باتیں سنا، سید الابرار کی باتیں سنا، میں درودوں کے میں درودوں کے نغمے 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 چھیڑتا، تو مجھے سرکار کی باتیں، چمن بھائی تو مجھے سرکار کی، تو مجھے سرکار کی باتیں سنا، تو مجھے سرکار کی باتیں سنا، اور دل میں دل میں دل میں دل میں جل اٹھے ہیں، دل میں جل اٹھے ہیں ان کی محبت کے چراغ، قافلہ قافلہ سالار کی باتیں سن، قافلہ قافلہ سالار کی قافلہ سالار کی باتیں سنا، اے سبا
सरकार की बातें सुना। दो अशार मेरी मर्जी के और दो अशार समीने मोहतरम पीर जी के, क्योंकि टाइम पर पाबंदी लगा रहे हैं दोस्तों ने गरम ये कदर। तो मेरी फितरती आदत है, मैं बिल्कुल स्टेज पे ज्यादा हाई लाने की कोशिश नहीं करता हूँ। करबला वाले का तारफ हजरत मोहतरम आपकी समातु की नजर पड़ रहा हूँ। बड़ा खूबसूरत और नया किला मेरा सोना, मेरा सोना पीर शबीर जिस दिया शाना उठी। क्यों जी शाह जी आमर शाह साहब, मेरा सोना पीर शबीर, मेरा सोना पीर शबीर उस दिया शाना उठी। कमली वाले दिए तस्वीर, कमली वाले दिए तस्वीर, कमली वाले दिए तस्वीर उस दिया शाना उठी। कमली वाले दिए तस्वीर उस दिया शाना उचिया, कमली वाले दिए तस्वीर उस दिया शाना उचिया। मेरा सोना पीर शबीर उस दिया शाना उचिया, कमली वाले दिए तस्वीर उस दिया शाना उचिया। करबला दे विच बैठा, करबला दे विच बैठा, करबला दे विच बैठा, सोना डेरे लाके, सोना डेरे लाके, सोना डेरे लाके, सोना डेरे लाके, सारे नबियां दी सारे नबियां दिए जहांगीर उस दिया शाना उचियां। की सिफत सुनावा मैं, की सिफत सबील भाई, नाराए तकबीर, नाराए रिसालत, नाराए हैदरी, नाराए गौसिया, अजीम नकीबे महफिल जनाबे बन हजरत अलामा हाफज सबील चिश्ती और तैयबुर रहमान चिश्ती, जिनकी खूबसूरत हाजिरी हो बज़म में हो चुकी है। बस मेरा वक्त होने वाला है खत्म हज़रते मोहतरम, बस इख्तितामी अशार है। की सिफ्त सुनावा मैं उसकी सिफ्त नहीं शाजी, उसकी सिफ्त नहीं मुक्कण वाली है। की सिफ्त सुनावा मैं उसकी सिफ्त नहीं मुक्कण वाली है। उसकी उसकी सब दी उसकी सब है, उसकी सब है जहांगीर, उसकी सब है जहांगीर उसकी अशाना उचियां। फातिमा बीबी था, फातिमा बीबी था, फातिमा बीबी था ओ प्यारा है, फातिमा बीबी था ओ प्यारा है। और मौला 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 अली था, मौला अली था, मौला अली था, मौला अली था राज दुलारा है उसकी शाना उसकी। और पीरो मुर्शद सैयद नसीरुद्दीन गोलड़वी लिखते हैं और इख्तिताम मेरे कलाम का और होने वाला, इस कलाम को अक्सर औकात में बज़म में मैं अपनाता हूँ। आप दोस्ताने ग्रामी कदर खुद बोल पड़ेंगे, मैं बंदू को भी नहीं देखता, मैं बंदू को कहता हूँ कि दीवार से आगे हट जाएं, बस जिस बंदे ने सुनना है वो सुन लेगा। ताईदारे गोलरा की झलक दोस्ताने ग्रामी आपकी मुखबतू की नजर कर रहा हूँ, सुन लीजिए दोस्ताने ग्रामी कदर। बड़ा खूबसूरत कलाम है, पीरू ने लिखा है, आपकी मोहब्बतों की नजर कर रहा हूँ दोस्ताने ग्रामी कदर, तवज्जो आपकी मांग रहा हूँ दोस्ताने ग्रामी कदर। पीर जी ने लिखा है, पुश्तू से मैं नसीर हूँ, पुश्तू से मैं नसीर हूँ, मंगता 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 हुसैन का फिरसा में मैंने पाया है सदका हुसैन का, और काफी है मेरे वास्ते शाजी नकदे गमे हुसैन, और चलता है हर जहां में सिक्का हुसैन का, और इस बात का सबूत हजरत अली असगर की जंग ने दे दिया। शेरों का शेर होता है बच्चा, शेरों का शेर होता है बच्चा हुसैन का, और मुझको क्या फिक्र है नसीर मैदाने मैशर की, पल्ला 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 हमेशा बारीक है मेरे हुसैन। मेरी हाजरी मुकम्मल खालिक मालिक ने आबाद रखे दोस्तों ने ग्रामी कदर। मेरा पढ़ना अली असगर साहब मुल्तमिस हूँ जनाबे बन, इंतहाई अदब से नारों से इस्तकबाल कीजिए। नाराए तकबीर, नाराए रिसालत, नाराए हैदरी, नाराए गौसिया, जश्न मिलाद मुस्तफ़ा, जश्न मिलाद मुस्तफ़ा, सरकार की आमद, मंठार की आमद, मक्की की आमद, मदनी की आमद, जश्न मिलाद मुस्तफ़ा। मैं तैयबुर रहमान चिश्ती साहब को और हाफिज सबील साहब को और साकब अमीर नक्शबंदी साहब को दिल की अथागरियों से खुश आमदीद कहता हूँ कि वो अपना कीमती वक्त निकाल कर हमारी महफिल में तशरीफ़ लाए। हाफिज साहब, हाफिज सबील साहब, मैं पहले ये ऐलान कर चुका हूँ कि 3:45 पे असर की अजान होनी है, उस वक्त तक हम महफिल नात करेंगे। वसल्लम अलैका या
حبیب اللہ نگاہ رحمت اٹھی ہوئی ہے وہ سب کی بگڑی بنا رہے ہیں کھلا ہوا ہے کریم کا در پرے خزانے لوٹا رہے ہیں کھلا ہوا ہے کریم کا در اور فلک کا سینہ دمک رہا ہے زمین کا گلشن مہک رہا ہے فلک کا سینہ دمک رہا ہے زمین کا گلشن مہک رہا ہے کھڑے ہیں نغمے صلی اللہ کے چھڑے ہیں نغمے صلی اللہ کے حضور تشریف لا رہے ہیں کھڑے ہیں نغمے صلی اللہ کے نہ ان کے جیسا کریم دیکھا نہ ایسا در یتیم دیکھا نہ ان کے جیسا کریم دیکھا نہ ایسا در یتیم دیکھا زمانہ ٹھکرا رہا ہے جن کو زمانہ ٹھکرا رہا ہے جن کو انہیں وہ سینے لگا رہے ہیں زمانہ ٹھکرا رہا ہے جن کو اور بروز معاشر بوقت پرسش مجھے جو دیکھا فرشتے بولے بروز معاشر بوقت پرسش مجھے جو دیکھا فرشتے بولے ادھر پریشان کیوں کھڑے ہو ادھر پریشان کیوں کھڑے ہو تمہیں تو آقا بلا رہے ہیں تمہیں تو آقا بلا رہے ہیں کھلا ہوا ہے کریم کا در صلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ والا علیک و اصحابک یا سیدی یا حبیب اللہ یہ بزم میں ہے جام جم نہیں ہے یہاں کوئی کسی کا کم نہیں حضرت محترم شہنشاہ نقابت کیونکہ یہ میرا اپنا گھر ہے ہم مہمان کی عزت کرنے والے لوگ ہیں حضرات محترم جتنے بھی مہمان حضرات تشریف فرما ہوئے ہیں میں اولاد علی حضور سیدی و مرشدی آل نبی اولاد علی پیر سید خرم ظہیر شاہ صاحب گیلانی اور میرے پیر و مرشد پیر سید عامر ضمیر شاہ صاحب گیلانی
आपकी तरफ से सबको मरहबा कहते हुए हजरत मोहतरम एक इल्मी शख्सियत को दावत सुखन देना है, इसलिए हुजूर ये मेरा कोई कमाल नहीं है, ये हुजूर ज़ियाल उम्मत के टुकड़ों का कमाल है। उनकी महफिल के कुछ तो आदाब होते हैं, उनकी महफिल के कुछ तो आदाब होते हैं, उनकी महफिल के कुछ तो आदाब होते हैं। उनकी सरकार में जुम्बशे लब नहीं चश्मे तर चाहिए, इसलिए हजरात ये होंठ झूठ भी बोलते हैं, ये होंठ गीबत भी करते हैं। अगर सरकार की बारगाह में आपने चाहतों का इजहार करना है, अगर सरकार की बारगाह में अपनी वारफ्तकी को बयान करना है, तो जुम्बशे लब नहीं चश्मे तर से कीजिए। मेरे हर ख्वाब की ताबीर लिखना आ गया है, मेरे हर ख्वाब की ताबीर लिखना आ गया है कि बच्चे को मेरे शब्बीर लिखना आ गया है। और सबील भाई कि तेरा मेरा ख्वाब अली है, तेरा मेरा ख्वाब अली है, आंखों का महताब अली है, अपनी आप मिसाल है लोगों, अपना आप जवाब अली है। और वाइज इतना राज न समझा, वाइज इतना राज न समझा, वारिसे हर मेहराब अली है। और खाकी होने पर हूँ नाजा, खाकी होने पर हूँ नाजा, चूंकि अबू तुराब अली है। और कौन अली है, शब को जिसने नूर में डाला, हर मुश्किल को जिसने टाला, मेहर वफा की गोद कपाला, अरे दीन की सरहद का रखवाला, तेरी मेरी सोच से बाला, अली है आली, अली है आला, और जपता हूँ मैं उसकी माला, साईं जिसका कमली वाला, और धड़कन धड़कन उससे रोशन, धड़कन धड़कन उससे रोशन, ओंठों पर एक नाम अली है, और आशिक का ये विर्द वजीफा, सुबह अली है शाम अली है, मैं भी मौला ये भी मौला, आका का पैगाम अली है, और मैं शर्म में भी हंसता होगा जिसका आज इमाम अली है। सबील भाई कहाँ है अली की जात, कहाँ नारा तकबीर, नारा रिसालत, नारा रिसालत। हमारी इस महफिल के अंदर अजीम आलम नबील मुफ्ती अहले सुन्नत मुफ्ती अकबर जमान ओवैसी साहब आप तशरीफ फरमा हुए, मैं आपको मरहबा कहते हुए कि आप हमारी इस महफिल को जीनत बख्शा है। हजरत मोहतरम इंतहाई अदब के साथ हजरत कलाम तो काफ़ी लंबा है, लेकिन मैं अपनी हाजिरी को कंप्लीट करते हुए इंतहाई अदब के साथ फैज़ याफ्ता हुजूर ज़ियाल उम्मत अपने मुख्तसर से वक्त के लिए, क्योंकि आपने वैसे तो पूरा बयान और पूरी महफिल सुननी थी, किसी वजह से आपने जाना है, इस वजह से मैं आपको इंतहाई अदब के साथ मुल्तमिस हूँ। हजरत अल्लामा यासर वारसी साहब आप तशरीफ़ फरमा हो और अपने खूबसूरत अंदाज के साथ खिताब ज़ीशान से हमें मुस्तफीद फरमाएं और अपने इमाम का अपने खतीब का इस्तकबाल नारों की गूंज में कीजिए। नारा तकबीर, नारा रिसालत, नारा रिसालत, नारा हैदरी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुल इन कुंतुम तुहिब्बून अल्लाह फत्तबियूनी युहबिबकुम अल्लाह। सदकल्लाहुल अज़ीम। बाबा जी बुलंद पढ़ लीजिए, सलातो व सलाम अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व असहाबिका या सय्यदी या हबीबल्लाह। माशाल्लाह काफ़ी तादाद है, बुलंद आवाज़ से पढ़िए, सलातो व सलाम अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व असहाबिका या सय्यदी या हबीबल्लाह। उनकी मंजिल को भला सिदरा नशीं किया जाने, उनकी मंजिल को, शेख अकबर सानी का शेर है, उनकी मंजिल को भला सिदरा नशीं किया जाने, जिनका पहला ही कदम ला मकान से उठता है। उनकी मंजिल को भला सिदरा नशीं किया जाने, जिनका पहला ही कदम ला मकान से उठता है। शान मौला की मुस्तफा जाने, शान मौला की मुस्तफा जाने, मुस्तफा क्या है खुदा जाने, जुर्म है आपको खुदा कहना, जुर्म है आपको खुदा कहना, वो भी काफिर है जो जुदा जाने।
हमद सरात के बाद आज की इस खूबसूरत वजन की सदारत सादात बरादरान फरमा रहे हैं। उलमाए कराम सना खानान उज़ाम इस खूबसूरत बजम में तशरीफ़ लाए, मैं खुश आमदीद कहता हूँ। मैं एक दो बातें आप हजरात के समातों के हवाले जल्दी जल्दी से करता हूँ, मैंने किसी तमीद में नहीं जाना, सिर्फ दो बातें मेरे जहन में आ रही हैं वही आपके सामने पेश कर देता हूँ। अहले मोहब्बत समात फरमाइएगा। अमीर खुसरो का नाम आपने सुन रखा होगा, एक रुबाई लिखी और शोक पैदा हुआ कि अपने मुर्शिदे ग्रामी हजरत ख्वाजा निजामुद्दीन औलिया, हजरत तवज्जो कीजिएगा, आपकी खिदमत में वो रुबाई पेश करूंगा और मेरे मुर्शिदे ग्रामी खुश होंगे। रुबाई लिखकर जब मुर्शिदे ग्रामी की खिदमत में पेश हुए, मुरीद की कोशिश होती है कि कोई ऐसा कलाम लिखा जाए अगर शायर है तो कि मेरे मुर्शिद बा खुश हो जाए। कलाम लिखा, रुबाई लिखी और मुर्शिद करीम की बारगाह में जाकर पेश की, फरमाया खूब लिखी है, कमाल की लिखी है। ये जुमले इरशाद फरमाए, खूब लिखी है, कमाल की लिखी है, लेकिन जो सादी ने लिखी है सादी की क्या ही बात, जो शेख सादी ने लिखी है उसकी क्या ही बात है। दिल में तड़प पैदा हुई, कौन सा कलाम सादी ने लिखा है कि मेरा कलाम उसके सामने मुर्शिद को नजर नहीं आया और सादी की तारीफ मेरे कलाम के सामने की। रात को सोचते रहे, रात भर की मेहनत रंग लाई, नमाज़े तहज्जुद का वक्त हुआ, कुछ कलाम और लिखा और सोचने लगे दिन के वक्त आज फिर मुर्शिदे ग्रामी की खिदमत में हाजिरी देनी है और ये कलाम पेश करना है। कलाम पेश करने गए, मुर्शिदे ग्रामी हजरत ख्वाजा निजामुद्दीन औलिया ने देखा, मोहब्बत भी फरमाई, शफकत भी फरमाई, साथ ही फरमाया खूब लिखी है, लेकिन जो सादी ने लिखी है सादी की क्या ही बात है। तीसरा दिन आया, फिर यही मामला हुआ। जब ये मामला हुआ रात के वक्त अपने घर में आए, परेशान हुए, मुर्शिदे ग्रामी की खिदमत में हाजिर हुए, अर्ज करते हैं हुजूर कौन सी ऐसी गुस्ताखी हुई है कि आप मेरी तारीफ नहीं करते, आप सादी की तारीफ करते हैं, सादी के अंदर क्या कमाल है। फरमाया रात के वक्त आ जाना, रात का पहर होगा, मेरे पास आना। रात के वक्त मुरीद अमीर खुसरो अपने मुर्शिद की बारगाह में हाजिर हुए, हाजिर हुए तो देखा मुर्शिदे करीम का ताल्लुक, जाहिरी आंखें बंद हो चुकी हैं, दिल की आंखें बेदार हैं। फरमाते हैं मुर्शिद की निगाह मुझ पे पड़ी, वो बातनी निगाह थी, वो रूहानी निगाह थी, मुझ पे पड़ती है, मेरी जाहिरी आंखें बंद होती हैं, दिल की आंखें बेदार होती हैं। मैंने देखा मुझे ख्वाब के अंदर, मैंने ख्वाब देखा, मुझे दिखाया गया उस महफल में, मैं खुद भी मौजूद हूँ, शेख सादी भी मौजूद है और कायनात के लजपाल नबी मुस्तफा करीम भी मौजूद हैं। और फरमाते सादी हजरात, जुमला आप सुनिएगा, फरमाते सादी रुबाई पढ़ रहे हैं, बलगल उला बे कमाल ही, कशफत दुजा बे जमाल ही, हसनत जमी ओ खिसाल ही, सल्लू अलैहि व आलिही। अमीर खुसरो कहते मैंने भी कलाम पढ़ा, सादी ने भी कलाम पढ़ा, कायनात के नबी मुख्तार नबी ने इरशाद फरमाया अमीर खुसरो कमाल का पढ़ा है, कमाल का पड़ा है, लेकिन जो सादी ने पढ़ा है सादी की क्या ही बात है। फरमाया तुमने भी लिखा है कमाल का लिखा है, जो सादी लिख के लाया है उसकी क्या ही बात है। तो ये तो मोहब्बत की बात है। शेख सादी की खिदमत में एक शख्स हाजिर हुआ, कहने लगा हुजूर मुझे बताइए कि लोग कहते हैं शबे मेराज कायनात के नबी मुख्तार नबी सिदरा से आगे कैसे गए थे, लोग सवाल करते हैं। शेख सादी तड़प उठे, फरमाने लगे बालागल औलाब बे कमाल ही, जहां हर बुलंदी की इंतहा हो रही थी, मेरे और आपके करीम आका के मुकाम की इब्तदा हो रही थी। फरमाया जहां हर एक का कमाल खत्म हो जाता है, वहां लजपाल नबी के मकाम की इब्तदा हो जाती है। आखिरी रिवायत समाप्त फरमाइए, क्या आप सुनते भी रहते हैं, मैं एक खास बात इसमें से कहना चाहता हूँ। बुखारी शरीफ की रिवायत है, हुजूर करीम अलैहिस्सलाम मिंबर पे तशरीफ फरमा हुआ, एक मिंबर पे तशरीफ फरमा हुए, रहमते कोने नबी अलैहिस्सलाम ने अपने सहाबा के सामने कुछ बातें इरशाद फरमाई। सहाबा कहते हैं मस्जिद नबवी का खूबसूरत माहौल है, हमें रोने की आवाजें आई, रोने वाला नजर नहीं आया, रोने की आवाजें सुनाई दी, जो ही सुना हुजूर की बारगाह में हाजिर हुए। लजपाल नबी, अजीब बात है, मस्जिद के अंदर कोई आदमी रोने वाला नजर नहीं आ रहा,
मगर रोने की आवाजें आ रही हैं, इसके सबब क्या है? मेरे करीम नबी अलैहिस्सलाम अपनी मिंबर से, अपनी उस जगह से उठे, मिंबर से उठे, एक खुश खजूर का तना है, हुजूर उसके करीब गए, करीब जाकर हुजूर ने उसको सीने से लगा लिया। जब मेरे नबी ने सीने से लगाया, वो हिचकियां लेने लग गया, खामोश हुआ। हुजूर ने एक जुमला इरशाद फरमाया, नबी अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, ए तने, तो खुश खजूर का तना है, अगर तू चाहता है तुझे जन्नत में लगा देता हूं। जुमला सुनिएगा, अगर तू चाहता है तुझे जन्नत में लगा देता हूं, जन्नती लोग तेरा फल खाएंगे, और अगर तू चाहता है तुझे यहीं लगा देता हूं, तू हरा भी हो जाएगा, तेरा फल भी लोग खाएंगे। उसने कहा, हुजूर फिर मेरी तमन्ना ये है, अगर कर्म करना ही है, अगर फजल करना ही है, अगर मेहरबानी करनी है, तो मुझे यहां ना लगाइए, मुझे जन्नत के अंदर लगा दीजिए, ताकि मेरी तमन्ना पूरी हो जाए, जन्नती लोग मेरा फल खाएंगे। जब ये जुमला उस दरख्त ने कहा, सुनिएगा, मेरे और आपके नबी का दरिया रहमत जोश में है, हुजूर करीम अलैहिस्सलाम ने सियाबा को फरमाया, सियाबा जल्दी करो, घर से यहां खुदाई का सामान ले आओ। सामान लाया गया, नबी अलैहिस्सलाम ने अपने मुबारक कदमों के करीब एक गड़ा खोदने का हुक्म दिया, गड़ा खोदा गया, हुजूर ने वो तना उठाया और उस जगह पे रख दिया। अब उसने क्या कहा था, हुजूर मुझे जन्नत के अंदर लगाइए। हुजूर ने दफन कहां किया, अपने मुबारक कदमों में। बात समझ आ गई। यहां आशिकों ने एक बड़ा खूबसूरत नुक्ता लिखा है, हुजूर अलैहिस्सलाम ने उस खुश खजूर के तने को अपने मुबारक कदमों के करीब दफन करके दुनिया वालों को पैगाम दे दिया, दुनिया वालों जन्नत जितनी भी बुलंद हो जाए रहेगी मुस्तफा के कदमों में, जन्नत जितनी भी बुलंद हो जाए रहेगी मुस्तफा के कदमों में। हुजूर ने अपने कदमों के करीब दफन करके उसको जन्नत का मुजदा जहां फिजा सुना। ये तो मोहब्बत की बातें हैं, हम अहले मोहब्बत हैं, हमें अपने नबी के साथ मोहब्बत है। कुरान कहता है, अगर तुम रब से मोहब्बत करना चाहते हो और तुम्हें तलब रहती है कि रब से मोहब्बत करें, फरमाया मोहम्मद अरबी अलैहिस्सलाम की इत्तबा किया करो, युहिब्बुकुमुल्लाह, कायनात का रब तुमसे मोहब्बत फरमाएगा। परवरदिगार आलम इस बज़म को अपनी बारगाह में कबूल फरमाए। वाखिरु दावाया अनिल्हम्दुलिल्लाह। السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی علیہ وبرکاتہ۔ الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک واصحابک یا سیدی یا حبیب اللہ۔ عبادت کیجئے اور حضور کی بارگاہ میں سارے دوست نگاہوں میں گنبد خضرہ کا تصور رکھ کر ذرا عقیدت، محبت، ادب اور احترام کے ساتھ حضور کی توجہ حاصل کرنے کے لیے حضور کی بارگاہ میں سلام پیش کیجئے۔ پڑھیے الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ वाला आलिका व सवाबिका सैयदिया हबीबल्लाह। सलात व सलाम अलैका सैयदिया नूरल्लाह व आला आलिका व सवाबिका। कि रहमत की ना कुछ हद हो, खुदा होता है जिसका कहना ना कभी रद्द हो, खुदा होता है। साफ पहचान बताता हूँ जहाँ वालों सुनो, जिसकी तखलीक मोहम्मद हो वो खुदा होता है, जिसकी तखलीक मोहम्मद हो वो खुदा होता है। हर हद का खुदा है वही बेहद का खुदा है। वासित अली हैदरी लिखते हैं, हर हद का खुदा है वही बेहद का खुदा है। नेकुम का खुदा है तो हर बद का खुदा है। हर हद का खुदा है तो वही बेहद का खुदा है। नेकुम का खुदा है तो हर बद का खुदा है। मर रब का पूछे सवालन जेरे लहत, जब सारे मनो मन मट्टी डाल के वापस पलट आएंगे, नकीरैन आ जाएंगे, बता मर रब का, तेरा रब कौन है, तेरा रब कौन है? शायर कहता है,
वहां में इल्म अता हो जाए, वहां पे करम नवाजी हो जाए। जेरे लाद जब सवाल किया जाए, मर रब का पूछे जो नकीर एन सवालन, कह दूं मैं जवाबन जो मोहम्मद का खुदा है, कह दूं मैं जवाबन जो मोहम्मद का खुदा है। मर रब्बो का पूछे जो नकीर एन सवालन, कह दूं मैं जवाबन जो मोहम्मद का खुदा है। साफ पहचान बताता हूं, जहां वालों सुनो, जिसकी तखलीक मोहम्मद हो वो खुदा होता है। इसके बाद इंशाल्लाह बगैर नकाबत के तीन से चार सनाखान आपके इस माधु के हवाले करने हैं, क्योंकि वक्त को मैंने समेट लेना है। वो जो गुले नायाब लिखूं या गुले चीदा लिखूं, जीम है उनको हयात दिल उदीदा लिखूं। गुले नायाब लिखूं या गुले चीदा लिखूं, जीम है उनको हयात दिलो दीदा लिखूं। आलो असहाब को बनाकर उल्फत का मायार, इश्क सरकार को मैं अपना अकीदा लिखूं। और दो के सो बार में जिब्रील का पर कोसर से, अरे दो के सो बार में जिब्रील का पर कोसर से, दो के सो बार में जिब्रील का पर कोसर से, काश में हसनैन के नाना का कसीदा लिखूं, काश में हसनैन के नाना का कसीदा लिखूं। और गर्द ने मिदहत अफलाक की नियत की है, अपने कामत से बड़ी बात की हसरत की है। रात भर जाग के ये अशआर लिखे हैं मैंने, यानी कागज पे तहज्जुद की इबादत की है। बस एहतराम गुजारिश करूंगा मोहतरम जनाब भाई मोहम्मद जहीर चमन साहब, आप तशरीफ लाए और हुजूर की बारगाह में अपनी हाजिरी पेश करने की सआदत। जिक्र की महफिल सजाए बैठे हैं, दिलों को अपने मदीना बनाए बैठे हैं, दिलों को अपने मदीना बनाए बैठे हैं। कोई कह गया से देख के सरकार आए बैठे हैं। मोहब्बत से पढ़े सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इतनी मस्जिद पर ये भी देता कि क्यों कितनी आवाज नहीं, सारे सरकार ने गुलाम और जश्न मनाने बताए बैठे हैं। मोहब्बत ना पढ़ो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह, हाल दिल किसको सुनाए, हाल दिल किसको सुनाए, आपके होते क्यों किसी के दरे पे जाए, आपके होते हुए क्यों किसी के दरे पे जाए, आपके होते हुए अपना जीना अपना मरना बस इसे चौखट पे है, फिर हम कहाँ सरकार जाए, हम कहाँ सरकार जाए, आपके होते हुए सरकार जाए, आपके होते
अरे कह रहा है आपका रब अल्तफीक में आपसे कैसे दूं इनको सजाए कैसे दो इनको सजाए आपके होते हुए हाल दिल किसको सुनाए आपके होते हुए हुए आखिरी से क्या बात है हुसैन बने अली है आपका उसवा सामने फिर क्यों किसी का खौफ खाए क्यों किसी का खौफ खाए आपके होते हुए हाल दिल किसको सुनो हरी में कल्बो नजर की अजां बड़ा प्यार से कह दे सुभान अल्लाह हरी में कल्बो नजर की अजां हुसैन की मां आले नबी को दावत देने लगा हूँ के हरी में कल्बो नजर की अजा हुसैन की माँ अरे जहाँ जहाँ भी है अजमत वहाँ हुसैन की माँ और तेरी ही गोद से माशर तलक है नस्ले रसूल तू एक हो के भी है कारवां हुसैन की माँ और पिदर रसूल मैं बड़े आस्था आवाज से पढ़ रहा हूँ मेरे मिस्रों में इतना जोर है कि पिदर रसूल वली जौज और पिसर मासूम तमाम रिश्तों की रूहे रवा हुसैन की माँ और खुदा की खल्क में सबील भाई खुदा की खल्क में क्या बेमिसाल है कोई जवाब उसका ये होगा कि हाँ हुसैन की माँ इंतहाई अदब के साथ आले नबी औलादे अली पीर सैयद अंबर हुसैन शाह साहब तिरमजी आपसे गुजारिश करता हूं कि अपनी मुख्तसर से वक्त में 5 मिनट के अंदर अपनी हाजिरी को कंप्लीट फरमाएं और सैयद का इस्तकबाल नारों की गूंज में कीजिए नारा तकबीर नारा रिसालत नारा रिसालत नारा हैदरी जितने भी दूरों नजदीक से मेहमान आ रहे हैं मैं किबला आले नबी औलाद अली पीर सैयद आमिर शमीर शाह साहब की तरफ से मैं सबको मरहबा कहता हूँ रिश्ता नहीं सरकार से तोड़ा जाता सरकारी रिश्ता नहीं सरकार से तोड़ा जाता क्या करें दिल नहीं हर एक से जोड़ा जाता क्या करें दिल नहीं हर एक से जोड़ा जाता जितने मर्जी है जितने मर्जी लगाओ पड़े फतवे मुझ पर तैयब भाई जितने मर्जी है लगाओ पड़े फतवे मुझ पर मुझसे दरवाजा है जहरा नहीं छोड़ा जाता मुझसे दरवाजा है सहारा नहीं छोड़ा जाता तो लजपाल गराना है
लजपाल कर अलामा आसफ साहिब लजपाल कराना है नगीनों की लड़ी है लजपाल कराना है नगीनों की लड़ी है इस घर की गुलामी तो हकूमत से बड़ी है इस घर की गुलामी तो हकूमत से बड़ी है ऐ शाफ़ए महशर हमें फलस्तीन में जो कुछ हो रहा है शेर सुनिएगा ऐ शाफ़ए महशर हमें कमली में छुपाए उम्मत तेरी तहलीज़ पे शर्मिंदा खड़ी है आपकी दाद चाहिए इस शेर पे आका ने सहा आका ने खड़े हो कर शय्यूमत को बताया रहमत के लिए फातिमा रहमत की घड़ी है रहमत के लिए फातिमा रहमत की घड़ी है कुछ लोग इधर पागे मोहब्बत से कहें सुभान अल्लाह आखिरी दो शेर हैं मैं चाहता हूँ जरा मिल कर कहें सुभान अल्लाह कुछ लोग इधर पागे फतक पर है परेशान कुछ लोग इधर अरशद भाई कुछ लोग इधर बागे फतक पर है परेशान फिर दोस उदय सारा के कदमों में पड़ी है हाय फिर दोस उदय फातिमा साहा फिर दोस्त उदर फातिमा के कदमों में पड़ी है आखिरी शेर और मेरी हाजिर कम्बल पता है मैं किस हस्ती का जिक्र करने लगा हूँ आखिरी शेर हजरत इमाम अली मुकाम की बारगाह मेरी हाजरी कंबल हाँ शामिल हो जाए वो जग दा सुल्तान नाना हुसैन दा ऐसे नहीं कौन कौन हुसैन का जिक्र सुनना चाहता है जो सुनना चाहता है वो हाथ उठाकर सीने का जोर लगा के कहे सुभान अल्लाह वो जग दा सुल्तान नाना हुसैन दा जग दा सुल्तान नाना हुसैन दा बेमिसाल है घराना हुसैन दा बोलो बेमिसाल है घराना हुसैन दा निस्बत फारूकी ये मैं हाँ हुसैनी हाथ उठाकर सुभान अल्लाह की दात तो देना यार बोले यार सुभान अल्लाह निस्बत फारूकी ये मैं हाँ हुसैनी कल भी हुसैनी सायज भी हुसैनी कल भी हुसैनी सायज भी हुसैनी मैं ते नौकर पुराना हुसैन दा अपनी अपनी नौकरी का सबूत हाथ उठा कर दे मैं ते नौकर पुराना हुसैन दा मैं ते नौकर पुराना हुसैन दा बेमिसाल है घराना हुसैन दा जनाब मोहतरम इज्जत माव
मारूफ सना खान राजा मोहम्मद अरशद साहब नक्शबंदी आशिक कड़ी शरीफ आपसे गुजारिश है अपने मखसूस अंदाज में अपनी हाजिरी पेश करने की सआदत हासिल करें। जनाब मोहतरम राजा हे यार सो जिस थाए उते कुरान सनावे सफा बलने और फरिश्ते आवन आयो मजलस बख्शी जावे सफा फरिश्ते आवे ओ मजलस बख्शी जा हवे नाराय तकबीर नाराय रिसालत नाराय हैदरी नाराय तकी जश्न ईद मिलाद उन नबी बिस्मिल्लाह हमारी महफिल की जीनत बने सैयद बादशाह हम खुश आमदीद कहते हैं तवज्जो मेरी तरफ आम फरमाने अब्दुल्ला दे वेड़े अंदर पूरा फिरन च फेरी आ गया ओ कंबली चन चढ़िया सुबह सवे हरी ते जत आया महबूब खुदा दा होया दूरो दूर उजा हला समेट ले आया सुन कालिया जुल्फां वाला फूका मारे बुझाया लोड़न नूर मोहम्मद वाला पर नूर मोहम्मद कदे ना बुझसी ए वादा ए हक ताला मेरे कलाम का आखिरी शेर इजाजत सुनिए के आल औलाद आल नबी औलाद अली दी सैयद गिलानी दस्तगीर जिना दादा दा कौन तना दा सानी मारूफ सना खान अंदर
करीबे रियाज रसूल जनाब मोहतरम हजरत मां भाई मोहम्मद अय्यबुर रहमान साहब चिश्ती हुजूर की बार या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब। एक बार फिर पढ़ लीजिए सल्लल्लाहु अलैका या قبلہ مفتی صاحب مالک کائنات کی اطاعت کے بعد سب چیزیں ضروری ہیں لیکن جس نماز عشق یا حمد بھی ادا کرنا ضروری ہے نماز عشق یا حمد بھی ادا کرنا ضروری ہے احمد بھی ادا کرنا ضروری ہے ایک دفعہ محبت نال پڑھو چا سا جا سی تساں کی محبت نال نماز عشق احمد بھی ادا کرنا ضروری ہے توجہ سنو لوگو محمد سے سنو لوگو محمد سے وفا کرنا ضروری ہے سنو لوگو محمد سے وفا کرنا ضروری نعرہ رسالت نعرہ رسالت سنو لوگو محمد سے وفا کہنا ضروری ہے نماز عشق احمد بھی ادا زندہ باد نماز عشق احمد بھی ادا کرنا سادات بیٹھے ہیں میں شعر پیش کر رہا ہوں محبت کے ساتھ سماعت فرمائیں کہ مودت کا تقاضا ہے کہو اپنی نگاہوں سے مودت کا تقاضا ہے کہو اپنی نگاہوں سے نبی کے سارے وفا کرنا ضروری ہے میں نے پانچ اشعار کہے ہیں پانچ میں ہی رہوں گا تیسرا شعر سماعت فرمائیں اس کلام کا کہ علی کا لال کہتا تھا لٹا کے گھر کا گھر سارا تھوڑا آستہ پڑا ہے کہ آپ کی سبحان اللہ کی صدا میرے تک آ جائے شیر سماعت فرمائیں گھر تک آپ اس کا مزہ لیں گے شیر سماعت فرمائیے کہ علی کا لال کہتا تھا لٹا کے گھر کا گھر سارا علی کا لال کہتا تھا لٹا کے گھر کا گھر سارا سخی ابن سخی ہوں میں سخی ابن سخی ہوں میں سخا
करना जरूरी है सखी इब्ने सखी हूँ मैं सखा करना जरूरी है नमाज़ें इश्क़े अहमद भी अदा करना जरूरी है चलदा सदा लंगर पंज तन दे घराने दा चलदा सदा लंगर पंज तन दे अरशद भाई कलामों की क्या कमी है कलामों की कोई कमी नहीं है लिखने वालों के जहन साफ हों तो खूबसूरत लिखते रहते हैं कि चलदाए सदा लंगर पंज तन दे घराने दा चलदाए सदा लंगर पंज तन दे घराने दा चलदाए सदा लंगर पंज तन दे घराने दा तवज्जो दीनदाए खुदा सदका दीनदाए खुदा सदका हसनैन दे नाने दा दीनदाए खुदा सदका हसनैन दे नाने दा और खैरात भी देंदे ने नाल कर दे दुआवां भी मांगने वाला आता है ना तो हम उसे कुछ देते हैं और साथ कहते हैं हमारे लिए दुआ कर सरकार का घराना कैसा घराना है कि खैरात भी देते हैं और दुआएं भी करते हैं अब शेर समाज फरमाइए खैरात भी दे देने नाले कर दे दुआवां भी खैरात भी दे देने नाले कर दे दुआवां भी खाली न रवे दामन खाली न रवे दामन किसे अपने बेगाने दा खाली न रवे दामन किसे अपने आखिरी शेर मेरी नौकरी मुकम्मल पलकां ते बिठा देने मैनू सारे जहां वाले पलकां ते बिठा देने मैनू सारे जवां वाले जिस दिन दम सग बनिया जिस दिन दम सग बनिया पंज तन दे घराने दा जिस दिन दम सग बनिया पंज तन दे घराने दा वंडदा खुदा सदका हसनैन दे माशाल्लाह हबाब आप सफ़ेद दुरुस्त फरमाने अजाने असर होगी नारा रिसालत नारा रिसालत नारा हैदरी नारा हैदरी दोनों हाथ बुलंद करके मुफ्ती साहब के चेहरे की ज़ियारत करते हुए नारा हैदरी नारा हैदरी ये बच्चे पीछे कर दे जी नारा हैदरी पंज तन से जो भी दूर हुआ वो हक का रास्ता भूल गया हुजूर किबला पीर सैयद शम्सुर रहमान मशरी साहब दामत बरकातुहुल आलिया पंज तन से जो भी दूर हुआ वो हक का रास्ता भूल गया राशिद खुल्फा पांच ही हैं क्यों हसन को गिनना भूल गया पंज तन से जो भी दूर हुआ वो हक का रास्ता भूल गया राशिद खुल्फा पांच ही हैं क्यों हसन को गिनना भूल गया हैरान है मशदी लोगों पर ये बुग्ज नहीं तो और है क्या हैरान है मशदी लोगों पर ये बुग्ज नहीं है तो और है क्या बू लाब की उंगली याद रही बू तालिब सारा भूल गया बू लाब की उंगली याद रही बू लाब की उंगली याद रही बू तालिब सारा भूल गया हैदर के नाम पे हुसैन के मुल्लाओं के फतवे काफी हैं हैदर के नाम पे हुसैन के मुल्लाओं के फतवे काफी हैं हूँ मांगत कुए जहरा का इस दर के टुकड़े काफी हैं हैरान है मशदी बेचारा लोगों की नादर सोचों पर
नालैन का सानी कोई नहीं, हसनैन के सानी काफी है। नालैन का सानी कोई नहीं, नालैन का सानी कोई नहीं, हसनैन के सानी काफी है। और आखिरी चार मिसरे पढ़ रहा हूं। दरूदों का हसी मंजर हमारा आशियाना है। नारे हैदरी, नारे हैदरी, डर के क्यों बोल दो जरा, गज के बोलो नारे हैदरी। अली का नाम लेना है तो शेर बन के नारे हैदरी। दरूदों का हसी मंजर हमारा आशियाना है। जहां आले मोहम्मद की सदा तारीफ होती है, चला जाए इजाजत है, इजाजत है, ताल्लुक तोड़ दे हमसे, चला जाए इजाजत है, ताल्लुक तोड़ दे हमसे। अली के जिक्र से अजमल जिसे तकलीफ होती है, अली के जिक्र से अजमल जिसे तकलीफ होती है। मैं बस एहतराम गुजारिश करूंगा हुजूर क़िबला पीर सैयद आमिर ज़मीर शाह साहब गिलानी, आप तशरीफ लाएं और अपने खूबसूरत जुमलों से और अपने खूबसूरत अंदाज से क़िबला मुफ्ती साहब खुदावते सुगन पेश करेंगे। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं सभी अहबाब का तहे दिल के साथ शुक्रिया अदा करता हूँ को जो सब अपना कीमती वक्त निकाल कर मेरे नाना जी की महफिल मिलाद में तशरीफ़ लाए। मैं सबका नाम नहीं ले सकता, बड़ी मोहतरम हस्तियाँ मौजूद हैं हमारे पास। और मैं शुक्रिया अदा करता हूँ मुफ्ती मोहम्मद हनीफ़ करेशी साहब का कि उन्होंने अपने कीमती वक्त से हमें वक्त दिया। अब इंतज़ार की घड़ियाँ ख़त्म हो गई हैं, मैं मुफ्ती साहब को दावत खिताब देने जा रहा हूँ। और मुफ्ती साहब के दोस्त पीर सैयद इम्तियाज़ हुसैन शाह काजमी खतीब आज़म बरीमान शरीफ के उन्हीं के कलाम के साथ मैं मुफ्ती साहब को दावत देने जा रहा हूँ। लिखते हैं कि मेरे होठों पे जब मौला अली हैदर का नाम आया, मेरे होठों पे जब मौला अली हैदर का नाम आया, हुआ महसूस जन्नत से फरिश्तों का सलाम आया, हुआ महसूस जन्नत से फरिश्तों का सलाम आया। वो काबे में हुए पैदा तो रिजवान ने सलामी दी, वो काबे में हुए पैदा तो रिजवान ने सलामी दी कि दुनिया को मुबारक हो अली जैसा इमाम आया, कि दुनिया को मुबारक हो अली जैसा इमाम आया। खड़े हैं औलिया सब भीख लेने उनकी चौखट पर, खड़े हैं औलिया सारे भीख लेने उनकी चौखट पर। खुशी है ये कि हाथों में अली मौला का जाम आया, खुशी है कि हाथों में अली मौला का जाम आया। खुदा का फजल है मौला अपना, खुदा का फजल है मौला नबी की ये अनायत है, खुदा का फजल है मौला नबी की ये इनायत है। तेरे पुरनूर हाथों में तरीकत का निजाम आया, तेरे पुरनूर हाथों में तरीकत का निजाम आया। हुआ मालूम देखा जिस घड़ी 12 इमामों को, हुआ मालूम देखा जिस घड़ी 12 इमामों को, तेरे बेटों में बढ़कर एक से एक इमाम आया, तेरे बेटों में बढ़कर एक से एक इमाम आया। मजा जब है कि महशर में, मजा जब है कि महशर में उठे सैयद अली अली कहकर, मजा जब है कि महशर में उठे सैयद अली अली कहकर, कहे मौला के आने दो ये मेरे दर का गुलाम आया, कहे मौला के आने दो ये मेरे दर का गुलाम आया। नाराए तकबीर, नाराए तकबीर, नाराए रसालत, नाराए रसालत, नाराए रसालत, नाराए हैदरी। उलमाए अहले सुन्नत हजरत अल्लामा मौलाना मुफ्ती मोहम्मद हनीफ कुरैशी साहब।
الحمد لله الذي خلقنا وجعلنا من المسلمين والصلاة والسلام على خاتم النبيين وعلى آله الطاهرين وأصحابه الراشدين المتأدبين أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم حضرت قبلہ پیر سید عامر ضمیر شاہ صاحب گیلانی حضور قبلہ پیر سید محسن علی شاہ صاحب گیلانی فخر السادات رونق خان مادہ سادات والا مرتبت قبلہ پیر سید حامد علی شاہ صاحب ادام اللہ فیوزکم السامی فاضل جلیل مفتی آل سنت مولانا محمد اکبر اویسی صاحب دامت برکاتکم العالیہ لائق تعظیم و تکریم حضرت محترم مولانا محمد شیر بہادر صاحب ادام اللہ ذلکم السامی لائق تعظیم و تکریم دیگر جملہ علماء آل سنت جمیع حاضرین و سامعین جملہ منتظمین انتظامیہ جامع مسجد قباء موڑا وینس دور و نزدیک سے تشریف فرما میرے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے جملہ غلاموں آل و اصحاب نبی کے دیوانوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ. آج کی عظیم الشان محفل محفل میلاد کے عنوان سے انعقاد پذیر ہے اور یقیناً سالار قافلہ محبت حضور قبلہ پیر سید ضمیر شاہ صاحب گیلانی ان کی خصوصی کاوشیں اور کوششیں عظیم الشان محفل ہے اور میں دیکھ رہا ہوں کہ تمامی احباب ہمتن گوش ہو کر بیٹھے ہیں اور یہ ویسے بھی سنیوں کے مزاج میں ہے کہ ان کے دل کی دھڑکنوں کی پکار بھی یہی ہوتی ہے کہ بس ایسا کوئی انتظام ہو جائے کہ ذکر نبی آج کل سے بھی زیادہ ہو جائے. گرامی المرتبت حاضرین و سامعین ہم آل سنت و جماعت محفل میلاد حضور کے ذکر کی محفل کو کہتے ہیں. ذکر چاہے سرکار کی ولادت کا ہو, ذکر میرے نبی کی خلقت کا ہو, ذکر حضور کی بعثت کا ہو, ذکر نبی پاک کے حسن و جمال کا ہو, ذکر میرے نبی کی پاور اور اختیار کا ہو, ذکر میرے حضور کی روحانی قوتوں کا ہو, ذکر میرے نبی کی جسمانی طاقتوں کا ہو, ذکر حضور کی حسن صورت کا ہو یا ذکر میرے نبی کی حسن سیرت کا ہو, ذکر میرے نبی کے خوشبو والے پسینے کا ہو یا ذکر میرے نبی کے نور والے سینے کا ہو, ذکر سونے مکے کا ہو یا ذکر مدینے کا ہو, ذکر میرے حضور کی شہر کی بہاروں کا ہو یا میرے نبی کے عرب کے رہ گزاروں کا ہو, ذکر میرے حضور کے حسنین کا ہو یا ذکر میرے نبی کے عینین کا ہو, ذکر یدین رسول کا ہو یا رجلین طیبین کا ہو, ذکر میرے نبی کے دہن بدن وطن زکن کا ہو یا ذکر میرے نبی کے نور بکھیرتے تبسم کا ہو. بس عاشق ہر وقت مست ہوتا ہے اپنے نبی کے ذکر کو سن کر, اور یہ انداز کوئی نیا نہیں ہے, یہ کوئی نیا کام نہیں ہے, بلکہ اللہ تعالیٰ نے میرے اور آپ کے نبی کو کائنات کے اندر ایک ایسی انوکھی شان دے کر بھیجا ہے کہ حضور کو سر سے لے کر پاؤں تک سراپا ذکر بنا دیا ہے. اگر کوئی عالم دین ہے تو عالم دین کے کسی کے سونے گلے کی تعریف ہوتی ہے, کسی کے اچھے خطاب کی تعریف ہوتی ہے, کسی کے اچھے انداز تحریر کا تذکرہ ہوتا ہے, کسی کی خوبصورت تلاوت کو لوگ ڈسکس کرتے ہیں, جب اس کی شکل کی بات ہے کہتے ہیں یہ شکل سونی نہیں پر قرآن تے سونا پڑتا ہے, قد چھوٹا ہے بے شک لیکن یار لکھتا تو سونا ہے, او یار چل چھڈ خاندان چنگا نہیں تے تاں کی ہوئے, اے بندہ حدیثاں سنیاں سنا چھڈدا ہے. یعنی ایک دو جہتوں سے بڑے بڑوں کے ذکر ہوتے ہیں اور ان کی کوالٹیاں ہوتی ہیں.
मेरा रब फरमाते है कद अंजलल्लाहु इलैकुम ज़िक्रन रसूला, हमने तुम्हारी तरफ ऐसा रसूल भेजा जिसे सरापा जिक्र बना दिया। मेरा रसूल इस काबिल है कि मेरे नबी के हर बाल का जिक्र किया जाए, उसके नाखून पाक का जिक्र किया जाए, उसकी जुल्फ अंबरी के तज़करे छेड़े जाएं, उसके तबस्सुम की रानाइयों को बयान किया जाए, उसके चेहरे की नज़ाकत और लताफत पे डिस्कस किया जाए, उसके इल्म को बयान किया जाए, उसके हुस्न सूरत की बातें की जाएं, उसके हुस्न सीरत के तज़करे छेड़े जाएं। अलगर्ज मेरा नबी है ही ऐसा। मैंने इधर एक करीब जलसे में भी इन्हीं दिनों में बयान किया था, वो थोड़ा सा बयान कर देता हूँ हल्का सा, ताकि थोड़ा माहौल आगे बने, कि हम में से बहुत सारे ऐसे लोग होते हैं कि जो जिंदगी में नहीं चाहते कि उनकी बात जिंदगी के ऐसे अयाम होते हैं कि जिन अयाम को लोगों के सामने डिस्कस किया जाए, और हो या ना हो हम में से कोई भी नहीं चाहेगा कि हमारे बचपन के वो बिल्कुल ख़ास इब्तदाई दिन बयान हो जब हम कुछ भी नहीं कर सकते थे, हत्ता के गीले बिस्तर से इधर उधर भी नहीं हो सकते थे, मोहताज थे माँ के, मोहताज थे बहन के, मोहताज थे किसी न किसी उठाने वाले के, और इससे भी पीछे जाएं तो जब हम दुनिया में आए थे तो हमारा जिस्म किस हालत में लिथड़ा हुआ था, वो एक अजब ऐसी चीज़ है कि जिसे कोई भी नहीं चाहेगा कि मेरी दाई आकर उन घड़ियों को बयान करे कि जब मैं दुनिया में आया था तो मेरा क्या रंग था। कोई भी ये नहीं चाहेगा कि उसकी प्राइमरी स्कूल का टीचर उसकी उन दिनों की उन बातों को बयान करे कि जिसकी वजह से मजबूरन उसे कान खींचने पड़ते थे। कोई भी नहीं चाहेगा कि जिंदगी के वो दिन याद किए जाएं लोगों के सामने कि शायद किसी वजह से बंदा जेल चला गया था। अलगर्ज जिंदगी में हर बंदा ऐसा होता है कि जिसके किसी के थोड़े किसी के ज्यादा, पर ऐसे दिन जरूर होते हैं कि जो काबिल जिक्र नहीं होते, वो छुपाने के लायक होते हैं। मेरा रब कहता है हमने अपना वो यार भेजा है कि जिसके उस आने वाली पेरी घड़ी को भी बयान किया जा सकता है, वो जब माँ की गोद में था उन लम्हों को भी बयान किया जा सकता है, वो जिस वक्त अपनी दाई अम्मा के घर में पंगूड़े में था उसके उन दिनों को भी बयान किया जा सकता है। मेरा रसूल ऐसा मैंने बनाया है, सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह व अला अलिका व सहाबा। अलगर्ज अल्लाह ताला ने मेरे और आपके नबी को ऐसा बेमिसलो बेमिसाल बनाया है कि मेरे तेरे बचपन के दिन काबिले बयान नहीं, और वो खुद कहता है उठो ना लकद काना लकुम फी रसूलिल्लाह उसवतुन हसना। मेरे महबूब की तो उन दिनों को भी बयान किया जा सकता है कि जब ये अपनी माँ हलीमा सादिया के घर में थे, उनके दिल में खुद फरमाती है मेरे सगे बेटे से ज्यादा मुझे मोहम्मद से प्यार हो गया था। इसलिए जब अपने एक तरफ का हिस्सा दूध का अपने एक सगे बेटे को पिलाती, दूसरी तरफ का मेरे हुजूर को, तो फरमाती हैं बाज़ औक़ात में एक तरफ का हिस्सा पिलाकर मेरा दिल करता मेरा मोहम्मद और पिए। फरमाती हैं बावजूद कोशिश के मेरे मोहम्मद ने कभी अपनी भाई का हिस्सा नहीं पिया है। मेरे नबी के तो उन दिनों को भी बयान किया जा सकता है कि जब मेरा रसूल बचपने में है, तवज्जो है सबकी, बचपने में, और इस जुमले को जहन में रखना है, खुद मेरे रसूल की दाई अम्मी फरमाती हैं कि मेरे प्यारे मोहम्मद के सतरे अतहर, कभी भी सरकार का सतर ऐसा नहीं हुआ। क्यों? उलमा ने लिखा है फरिश्तों की रब ने ड्यूटियां लगाई हुई थी कि उस हालत में भी मेरे सरकार की खिदमत करें। दोस्ताने गिरामी, बात यह है कि मेरे हुजूर को अल्लाह ने बनाया ही ऐसा है कि बस उनकी जिंदगी के जिस भी दिन को, लम्हे को, अदा को बयान करने लग जाओ, ऐसा नहीं होता कि जी एक जरूरत सी बयान करण दी, हर बंदा कहते है और बयान कर, और बयान कर, और बयान कर। इसीलिए तो फिर हमारा ये नजरिया आए, इसीलिए तो फिर हम यही कहते हैं कि अल्लाह ताला ने मेरे और आपके नबी को ऐसा बेमिसलो बे मिसाल बनाया है कि
कि हुजूर सूरत में भी बेमिसाल हैं और हुजूर सीरत में भी बेमिसाल हैं। मैंने आप अहबाब के सामने कुरान मजीद बुरान रशीद की सूरह कौसर की तिलावत की है और इस सूरह कौसर की इतनी मानी की वुसत है, इसमें मेरे नबी की इतनी शानें बयान हुई हैं, लफ्ज सबसे कम है। अब मैं थोड़ा सा मैं एक बात को फैलाने के लिए अर्ज करता हूं। वैसे तो सारा कुरान मेरे नबी की शान और मदद में, सारे कुरान में अल्लाह ताला ने मेरे और आपके नबी की शानें बयान की हैं। मेरे नबी की बीवी हम मोमिनों की माँ हजरत सैयदा आयशा सिद्दीका अफीफा तैयबा ताहिरा, आप फरमाती हैं जब आपसे पूछा गया कि हुजूर की अखलाक और सीरत कैसी थी, आपने फरमाया कुरान नहीं पढ़ा है। हाजी कुरान तो पढ़ा है, आपने फरमाया पूरा कुरान हुजूर की सीरत, हुजूर के अखलाक है पूरे का पूरा कुरान। वैसे तो सारा कुरान मेरे नबी की शान में है, वैसे जैसे बहुत सारे हदीसें होती हैं कई बुजुर्गों की कई सहाबा की शान में, लेकिन ये फिर उलमा में बहस होती है यार हदीसें तो सारी बड़ी शान वाली हैं पर इनमें सबसे बड़ी मदद वाली हदीस कौन सी है। ध्यान है हजरत मौला अली करम अल्लाह ताला वजल करीम हुजूर के सहाबा में ये वो सहाबी रसूल हैं कि अहले सुन्नत व जमात का इस बात पर इत्तेफाक है कि जितनी शानें हुजूर ने मौला अली की बयान की है इतनी किसी और सहाबी की बयान नहीं की। सुभान अल्लाह की आवाज आया, आप इस परेशानी में ना रहा करें कि जी हमें मौलवियों ने तो 5 हदीसें सुनाई हैं, वो तेरे मौलवी का कसूर है। हाँ ऐसा नहीं है कि मेरे मौला अली की शान में सिर्फ 5 हदीसें आई हो, खुद इमाम हाकिम रहमतुल्लाह ताला ने मेरे आला हजरत फाज़िल बरेलवी ने भी इसको लिखा है। इमाम हाकिम फरमाते हैं मा जा अफी अहद मिन असहाब रसूलिल्लाह मा जा अफी अली इब्न अबी तालिब, इतना जितनी शाने मौला अली की मुस्तफा करीम ने बयान की है इतनी किसी और सहाबी की शान में हदीसें नहीं आई। और मौला अली का नाम आया करे तो चेहरे पे रौनक आए क्योंकि मेरे मुस्तफा ने फरमाया ए अली तेरी जात पर मोमिन और मुनाफिक पहचाने जाते हैं, तुझसे प्यार करने वाला मुनाफिक नहीं हो सकता और तुझसे बुग्ज रखने वाला कभी मोमिन नहीं हो सकता। इसलिए मेरे नबी के सहाबा खुद हजरत उमर सबसे ज्यादा हजरत अली का जिक्र करते थे, सबसे ज्यादा प्रोटोकॉल हजरत उमर हजरत अली को देते, जिसकी वजह से कुछ लोग आकर पूछते अली के लिए जो आप स्पेशल ये प्रोटोकॉल देते हैं इतना और किसी के लिए क्यों नहीं है, तो हजरत उमर आगे से जवाब देते ले अन्नहु मौलाया, इसलिए कि अली उमर का मौला लगता है, अली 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 उमर का मौला लगता है, इस वजह से उमर सबसे ज्यादा शाने अली को बयान करता है। खैर बात लंबी निकल गई, पीछे कर दो ना इशारे बार बार मैं करूं, इतने तो सुन लिया करो, अब तवज्जो मेरी तरफ करनी है। जितनी शाने मौला अली की बयान हुई इतनी किसी और सहाबी की बयान नहीं हुई, लेकिन फिर भी सहाबा में ये बहस है या बाद में उम्मत में कम से कम जरूर बहस है कि अली मौला की शान में सबसे बड़ी हदीस कौन सी। यार जागे ना यार, मेहरबानी करें, यानी हजरत अली की शान में सबसे बड़ी हदीस कौन सी है, ये लफ्जों में सुपारियां ना लो बड़ी नहीं लफ्जों में बड़ी, जिसमें सबसे बड़ा रुतबा मौला अली का बयान हो। तीन किस्म की राय आई, बाज उलमा फरमाते हैं सारी हदीसें अली की शान में बड़ी तगड़ी हैं पर इस हदीस का मुकाबला नहीं है, इसके मानी की वो सबको कौन चेक कर सकता है कि हुजूर ने फरमाया जिसका मैं मौला उसका अली मौला।
अब आपने इसकी माने की वसत नहीं समझी ना, तुसन तो सिर्फ लफ्ज है मौला अली कर। हुजूर फरमाते हैं जिस जिस का मैं मौला। अब हुण कटो पिन कटो ते ना लिखो मेरे नबी किस किस का मौला नहीं। नबी पाक ने एक कानून बयान कर दिया जिस जिसका मैं मौला, जो जो मुझे मौला मानता है। ए पुत्र जेबे रखो यार, एक ते बच्चे मेरे सामने चढ़ जाते ने जाहिल, जेबे रखो यार मोबाइल इधर तक यार। जिस जिसका मैं मौला उस उसका अली मौला। मेरा नबी पासे कानून बयान कर गया है। अब जिस जिस से पूछो तेरा नबी मौला है, हुजूर फरमाते हैं अगर मैं मौला हूं तो फिर अली भी मौला है। तो यकीनन यहां पर लाइन खींच दी है मेरे हुजूर ने, मेरे नबी को मौला मुशरिकों ने नहीं मानना, मेरे नबी को मौला मुनाफिकों ने नहीं मानना, मेरे नबी को मौला यहूदो हुनूद ने नहीं मानना, यकीनन हर मोमिन ने मेरे नबी को मौला मानना है। तो नबी ने फरमाया जिसका मैं मौला उसका अली मौला। तो एक ये इस माने में कितनी वसत है आप अंदाजा कर सकते हैं। तवज्जो तवज्जो रखें। जिस जिस का मैं मौला उस उसका भाई ध्यान रखना है। बाद ने कहा नहीं ये हदीस भी बड़ी है पर अगली हदीस जो है ना उसके मानी में इससे भी बड़ा समुंदर है। कौन सी? फरमाया अली मिन्नी बे मंजिलत हारून मिन मूसा इल्ला अन्नहु ला नबी बादी। मेरी मंजिलत और अली की वही है जो मूसा और हारून नबी की है, बस फर्क इतना है मूसा भी नबी था हारून भी नबी। मैं नबी हूं अली नबी नहीं, बाकी अली सब कुछ वही मंजिलत। अब लगाओ तराजू और तोलो, हारून कितना कैसा था नबी, मूसा नबी से कितनी गुर्बत थी। और मेरे आका फरमाते सिर्फ अली नबी नहीं है, बास कहते नहीं जी इस तो भी एक तकड़ी हदीस है। वो कौन सी है? कहते हैं जी वो हदीस ये कि हुजूर ने फरमाया ए अली मैंने जो कुछ अल्लाह से अपने लिए मांगा है वही कुछ मैंने तेरे लिए भी मांगा। मैं अल्लाह का नबी हूं और अल्लाह का नबी हमेशा उसकी दुआ कबूल होती है। ए अली जो कुछ मैंने अल्लाह से अपने लिए मांगा वही कुछ मैंने तेरे लिए भी मांगा। हाँ मुझे एक बात पर मना कर दिया गया, मुझे कह दिया गया हबीब जो दिल करे अली के लिए मांग। हाँ अली के लिए नबुवत नहीं मांगनी है, तू आखिरी नबी है तेरे बाद कोई नबी हो ही नहीं सकता। अब आप कहेंगे जलसा मिलाद का है आपने आगाज में ही जिक्र अली शुरू कर दिया है, और मैंने ये एग्जाम्पल के लिए जिक्र अली शुरू की है। मैं बताना ये चाहता हूं कि जैसे हजारों हदीसें मौला अली की शान में पर ये तीन बड़ी हदीसें हैं, इसी तरह हजारों आयतें हैं मेरे नबी की शान में। लेकिन बहस तो है ना कि मेरे हुजूर की शान में सबसे तगड़ी आयतें कौन सी हैं। इसके लिए मैंने ये जुमला शुरू किया। बाज़ों ने कहा अल्लाह के नबी की मदद और शान में सबसे बड़ी जो आयत है ना वो है वमा अरसलनाका इल्ला रहमतल लिल आलम। और सुनियो ये जो शान रसूल में आने वाली सबसे बड़ी बड़ी आयतें हैं ना तुम्हें सज्जे खबे नहीं मिलेंगी, तुम्हें मिलेंगी तो सुनियो क्या ही मिलेंगे।
बाद में क्या कहा, कौन सी आयत है? वमा अरसलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन। और अगर मैं इसके माने को फैलाऊं, इसकी वसत को फैलाऊं तो आप हैरान हो जाएं कि ये वमा अरसलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन में अल्लाह ताला क्या फरमाते हैं, महबूब हमने और तुझे कुछ भी नहीं बनाकर भेजा, सिर्फ हमने रहमत बनाकर भेजा। और किसके लिए बनाकर भेजा? आलमीन के लिए। और ये जो रहमत होती है ना, रहमत ये मस्दर है, ये रहमत मस्दर है। और मस्दर कभी मबनी लिल फाइल होता है, कभी मबनी लिल मफूल होता है। और यहां मस्दर मुफस्सरीन लिखते मबनी लिल फाइल है, जिसका मतलब है ऐ राहिमन लिल आलमीन, यानी हमने आपको तमाम आलमीन के लिए रहम करने वाला बनाकर भेजा। एक मिनट रुको, किसके लिए? तमाम आलमीन। तो मेरा नबी आलमीन के लिए। और अब एक और कानून यहां पर लगेगा। कानून यह है कि एक होता है मोहताज, एक होता है मोहताज इले। जैसे पानी है, हम उसके मोहताज हैं, वो मोहताज इले। जिस जिसको उसकी जरूरत है वो मोहताज इले है। और कानून यह है मोहताज बाद में होता है, मोहताज इले पहले होता है। इसलिए अल्लाह ने पानी पहले बनाया, तमाम जीरू और जामदारों को बाद में बनाया, क्योंकि पानी की सबको जरूरत है। तो जब मेरा नबी आलमीन के लिए राहिम है, रहमत करने वाला है आलमीन के लिए, तो इसका मतलब है आलमीन को मेरे नबी की जरूरत है, लिहाजा मानना पड़ेगा आलमीन बाद में आए हैं, मेरा नबी पहले आए। अब ये थोड़ी सी ना, ये इल्मी टेक्निकल बातें। और सिर्फ इतना ही नहीं है, डॉक्टर एक जेहत से रहम करता है मरीज पर, भाई मेहरबानी करना है। टीचर एक जेहत से मेहरबानी करता है किस पर? तालिबे इल्म पर। तो जो जिसके लिए राहिम होता है वो एक जेहत से किसी एक हवाले से होता है, लेकिन मेरा नबी किसके लिए? तमाम आलमीन के लिए और तमाम हैसियतों से। अब मैं आपसे पूछना चाहता हूं, एक डॉक्टर हो, डॉक्टर उसकी जरूरत है किसे? मरीज को। अब अगर डॉक्टर मरीज तक नहीं जा सकता फिर भी फायदा कोई नहीं, मरीज डॉक्टर तक नहीं आ सकता फिर भी फायदा कोई नहीं, डॉक्टर मरीज को जानता नहीं या मरीज तक पहुंच नहीं सकता, फायदा कोई नहीं। सामने मरीज तड़प रहा है, नहर है दरमियान में, ये उधर नहीं जा सकता, वो इधर नहीं आ सकता, तड़प तड़प के मर जाएगा, डॉक्टर का कोई फायदा नहीं है। तवज्जो है कि नहीं? और अगर डॉक्टर सर पे खड़ा भी हो गया, उसके हाथ बांध दिए गए, वो ना कुछ लिख सकता है ना बता सकता है, यानी मजबूर हो गया, इख्तियार नहीं है। तो जब इख्तियार नहीं है फिर भी कोई फायदा नहीं, लिहाजा मानना पड़ेगा फायदा उसी को होगा। फायदा तब होगा जब वो रहम करने वाला जिसके लिए राहिम हो, उसे जानता भी हो, उस तक जा भी सकता हो, उसे कुछ दे भी सकता हो, उसका इख्तियार भी हो। तो ये कोई छोटी सी आयत नहीं है, मेरा रब फरमाते मेरा यार आलमीन के लिए रहमत है। क्या मतलब है? कायनात का कोई जर्रा ऐसा नहीं जहां मेरा यार आ ना सकता हो, जा ना सकता। दुनिया का कोई गोशा ऐसा नहीं है कि जिस जगह मेरे यार की रसाई ना हो, जहां मेरा नबी देख ना सकता हो, जहां मेरा नबी पहुंच ना सकता हो, जहां मेरे रसूल का इख्तियार ना चलता हो। वो मुबशिरा वो नजीरा व दाइयन अल्लाह बिज़नी व सिराजम मुनीरा। छह शाने एक आयत के अंदर मेरे नबी की छह वस्में बयान हुई है। उलमा बाजों ने कहा नहीं ये आयत बहुत बड़ी है, बाजों ने कहा ये भी है लेकिन एक और है, अरसलनाक लिन्नास बशीरन व नज़ीरा। काफतल लिन्नास बशीरन व नज़ीरा, ये आयतें बड़ी हैं। लेकिन सबसे ज्यादा राय उलमा की ये है
ये सब आयतें हुजूर की शान में इनके बड़े मानी हैं, लेकिन रसूलुल्लाह की शान में जो सबसे बड़ी आयत है ना, वो है इन्ना आतैना कल कौसर। यार इसमें है क्या? इसमें तो एक लफ्ज है, वो छह शाने दी हैं। अरसलना का शाहिदा मुबशिरा नजीरा, छह शाने एक आयत में। दूसरी जगह वह अरसलना का इल्ला रहमतल लिल आलमीन, सारे आलमीन के लिए रहमत, और यहां पर तो एक लफ्ज है आतैना कल कौसर। फरमाया यही तो वो लफ्ज है जिसमें एक जहान आबाद है, जिसमें एक कायनात बयान हुई है। मैं और आप क्या जाने इसकी वसत क्या है। अहले अरब में जब मुकाबला होता था सालाना, और वो मुकाबला इस बात का होता था कि किस कबीले का शायर ज्यादा तगड़ा कलाम लिखता है, फिर पूरे अरब वाले जमा होते, बड़े बड़े शुआरा, बड़े बड़े बलीग और फसी, उनके सामने जब शायर अपना अपना कलाम पढ़ते, तो फिर एक आध शायर के कलाम को सिलेक्ट किया जाता, कहा जाता ये सबसे बड़ा शायर है, फिर उस शायर के कलाम को काबे की दीवारों से लटका दिया जाता, और वो कलाम तब तक लटकता रहता कि जब तक उससे बढ़कर कोई और कलाम लेकर ना आता। अगले साल फिर मुकाबला होता, अगर उस शायर से बड़ा कोई कलाम लेके आया तो ठीक, वगरना कलाम उधर ही लटका रहेगा। इसी तरह का एक मुकाबला मक्के में जारी है, शायरों ने कलाम पढ़ा, एक शायर का कलाम सिलेक्ट हो गया, काबे की दीवार से लटका दिया गया। इधर अली मौला का वीर अबू तालिब सैयद का बेटा जनाबे हजरत सैयदुना जाफर बिन अबी तालिब, मेरे नबी के चचा के लड़के, आप तशरीफ ले गए। आपने फरमाया क्या हो रहा है? कहा मुकाबला हो रहा है। क्या कहा? मुकाबला हो रहा है। कहा किसका? बोला बलागत का। कहा मैं भी पेश करूं? कहा भाई जिसका मर्जी है कलाम पेश करे। जनाबे हजरत जाफर बिन अबी तालिब खड़े हुए, उन्होंने पढ़ा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहले तो इस लफ्ज पे ही सबकी आंखें खुल गई, औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लेकिन कहने लगे पढ़िए। आपने पढ़ा इन्ना आतैना कल कौसर फसल्ले लिरब्बिका वन्हर इन्ना शानिका हुवल अबतर। जब आप ये पढ़ के सदक अल्लाहुल अजीम कहकर नीचे बैठे, शायरों ने अपने सर पकड़ लिए, अदीबों की जुबानें गंग हो गई, सब अपने सर को पीटने लग गए, और जो शायर जिसका कलाम सेलेक्ट होकर काबे की दीवार से लटकाया गया था, वो खड़ा हुआ, उसने अपना कागज का टुकड़ा उतारा, कहने लगा रब की कसम इस कलाम का मुकाबला किसी का कलाम नहीं कर सकता। आखिर वो क्या था इन्ना आतैना कल कौसर के अंदर, कि जो अरब के बड़े बड़े शुआरा थे वो मस्त हो गए, वो सर धुनने लग गए, वो सर पकड़ के बैठ गए। पता है क्या है इस कौसर के अंदर? रब की कसम पूरी कायनात इस कौसर के अंदर शामिल है। शायद आपको समझ ना आए कि ये कौसर के अंदर क्या है, इसमें कायनात कैसे रच बस गई है। दोस्ताने गिरामी मैं यूं समझाने लगा हूं, एक है कौसर, और ये कौसर कसरत से फौअल के बदन पर मुबालगे कसी गए, जिसका माना ये है मेरा रब फरमाते महबूबा हमने आपको कसरत की भी कसरत दी है, हमने आपको कसरत की भी कसरत दी है। अल्लाह की कसरत कितनी है? जिसको अल्लाह कसीर कह रहे, का मेरे कलील को देखो तो ये मताए दुनिया कलील है, और ये दुनिया के इतलाक सात जमीनों सात आसमानों सारे समुद्रों पर होता है। तवज्जो है सबकी, ये जमीनें कितनी बड़ी हैं, आसमान कितने बड़े हैं, ये समुंदर कितने बड़े हैं, अब जमीनों के खजाने कितने बड़े हैं। मेरे और आपके लिए गरीब आदमी है उसके लिए 10 लाख भी बड़ा कसीर होता है, और वही 10 लाख किसी अमीर आदमी के लिए एक टाइम का खाना है। हमारे वजीरों मशीरों के लिए
दस करोड़ रुपया ये एक रात के होटल का खर्चा है, उनके लिए ये थोड़ा है। अरबों में काम जाए तो फिर उनके लिए कसीर होता है, लेकिन वही अरबों जब अमेरिका के सदर के लिए जाएंगे वो कलील होंगे, वो अरबों खरबों डॉलर उनके लिए कसीर होंगे। अब एक अमेरिका मुल्क है, फिर एक इसराइल मुल्क है, फिर एक बरतानिया मुल्क है, ये इतने बड़े बड़े मुल्क हैं, इनमें लाखों करोड़ों टन सोना पड़ा हुआ है, इनके खजाने कितने ज्यादा हैं। फिर ये मुल्क जमीनें सारी 100 यानी जितने भी ये मुल्क हैं सारे, इन सारे 150 मुल्कों की जितनी भी इकोनॉमी है उस सारे को मिलाओ, फिर सारी जमीनें, फिर सारे आसमान, फिर सारे सहरा, फिर सारे दरिया, फिर सारे समुंदर, इनके खजाने किसी की अकल में आ सकते हैं? रब कहता है ये थोड़े हैं, ये क्या है? कलील है, ये मेरे लिए कलील है। अब अल्लाह का कलील समझ आइए, अल्लाह का कलील कितना बड़ा है। 7 जमीनें, 7 आसमान, सारे समुंदर, इनके खजाने, इनकी नेमतें मिलाकर अल्लाह कहते हैं थोड़ा है। और रब के हबीब को जब रब ने दिया तो फरमाया आते ना कल का सर, उस रब का कलील इतना बड़ा है तो रब का कसीर कितना बड़ा होगा, और जब रब का कसीर इतना बड़ा है तो रब का कौसर कितना बड़ा होगा। यानी कौसर कसीर से भी कसरत का सीगा है। इसलिए हर बंदे ने यहां अपना अपना माना किया। फरमाते आते ना कल कौसर, इसका शॉर्टकट माना यह बनता है कि रब कहते हैं महबूबा हमने जो कुछ तुझे दिया है वो गिन गिन के थोड़ा थोड़ा नहीं दिया है, कसीर दिया है। अब जुमला सुनिए, हमने तुझे हुसन दिया है तो कसीर दिया है। मतलब क्या किसी के शुमार में, किसी के हाथे अक्ल में नहीं आ सकता। हमने तुझे इल्म दिया है तो कसीर दिया है, हमने तुझे ताकत दी है तो कसीर दी है, प्लीज प्लीज, हमने तुझे उम्मत दी है तो कसीर दी है, हमने तुझे उम्मत के वली दिए हैं तो कसीर दिए, हमने तुझे औलाद दी है तो कसीर दी है, हमने तुझे औलाद दी है तो कसीर दिए। अब ये मानी आ गए, अब ये मानी आ गए, हमने तुझे मोजजात दिए हैं तो कसीर दिए, हमने तुझे वसत नजर दिए तो कसीर दिए, हमने तुझे ताकत हाथ दिए तो कसीर दिए। और अब मैं जो आज माना जिसको लेके आगे बढ़ूंगा वो पते क्या है, हबीब हमने तुझे इख्तियार दिया है तो कसीर दिया। इसलिए हम आले सुन्नत व जमात ये कहते हैं हमारा नबी अल्लाह की मखलूक होकर मुख्तार कुल है, हमारा नबी अल्लाह की मखलूक होकर मुख्तार कुल है। ये जो कुल कायनात है बनाई रब ने है, इख्तियार महबूब के पास है। अब सुनिए, चाहे इख्तियार फित तकवीन हो, चाहे इख्तियार फित तशरी हो, लफ्ज मुश्किल ने समझा सा ते मजा आ जासे, ये भी तो नहीं ना यार उन किसे कहानी है, कई कम रटी रखो पूरे 10 साल है का तकरीर, ऐसे नहीं। जरा मैं चाहता हूं कि कुछ चीजें आए, इख्तियार फित तकवीन, इख्तियार फित तशरी। इख्तियार फित तकवीन का क्या मतलब है? महबूब ये देखो, देखो मेरी बात सुनो, ये जो ये चीज है ये क्या है? ये लकड़ी मेरे तेरे इख्तियार में नहीं कि हम इस लकड़ी को लोहा बनाएं, ये है इंसान, हम ये इंसान हैं, किसी के इख्तियार में नहीं है कब उस इंसान को किसी और रंग में बदल दे, इसे कहते हैं इख्तियार फिर तकवीन। कि कोई कहने वाला कहे हो जा तो हो जाए, वैसे ये इख्तियार किसके पास है? अल्लाह के पास, लेकिन अल्लाह ने कौसर के अंदर इसे भी दाखिल कर दिया है महबूब को देने के लिए। और ये मैं हवा में बातें नहीं कर रहा हूं, ये इख्तियार फिर तकवीन जब मैं बयान करूंगा कि मेरे नबी के पास कैसे आ गया और नबी ने इस इख्तियार को कहां कहां इस्तेमाल किया। मेरे नबी को रब ने इख्तियार दिया है, वैसे कोई जिंदा रहे मर जाए ये अल्लाह के इख्तियार में है, पर नबी के इख्तियार में है। खुद मेरे मुस्तफा बुहारी की हदीस है, मिंबर पे आकर बैठे और आकर फरमाए इन्ना अब्दन खय्यरहुल्लाहु बैन अन युतीहि मिन ज़हरति दुनिया बिमा शाअ व बैन मा इंदहु फख्तार मा इंदहु फबका अबू बकर व काल फदैनाका बिया बाइना व उम्महातिना फअजबना लहू। सहाबी फरमाते हुजूर मिंबर पे बैठे और आकर फरमाया लोगो अल्लाह ताला ने अपने एक बंदे को इख्तियार दिया है कि वो चाहे दुनिया में रहे चाहे अल्लाह के पास जाए,
तो उस बंदे ने आखिरत को चुन लिया है। अबू बकर ये सुनकर धाड़े मार के रोने लग गए। साहबा कहते हैं हमें समझ नहीं आ रही है, नबी पाक गल किड़ी कीती है कि अबू बकर रोई पै रहे ने। और हजरत अबू बकर रो रो के क्या कह रहे थे, फदे ना कभी आप आए ना वो उम्माते ना, या रसूल अल्लाह आप पर हमारी माँ है कुर्बान, आप पर हमारे माँ बाप कुर्बान, हमारे अबाव अजदाद कुर्बान। साहबा कहते हैं हमें समझ नहीं आ रही थी यार अबू बकर सिद्दीक जो है ना ये किस लिए जो है ना वो रो रहे हैं, ये किस लिए इस तरह की बात कर रहे हैं, हमें बड़ा ताज्जुब हुआ। क्या हुआ बोलिए, हमें बड़ा ताज्जुब हुआ। हजरत इमाम अबुल माली रदी अल्लाह ताला अन्हो वो फरमाते हैं कि इस हदीस का मतलब ये था कि अल्लाह ताला ने नबी पाक को इख्तियार दिया, दुनिया में जब चाहे जितना चाहे जितना अरसा चाहे रहें, और अगर चाहें जब चाहें जितना अरसे के बाद चाहें हम आपको अपने पास बुला लेंगे। तो ये अल्लाह के नबी को अल्लाह ने इख्तियार दिया था, जब तक चाहें रहें जब चाहें आ जाएं। अल्लाह के नबी फरमाते हैं साहबा उस बंदे ने आखिरत को चुन लिया है। अबू बकर रो पड़े, क्या अबू बकर को पता नहीं था कि जा जा अजलहुम ला यस्ताखिरूना सातम वला यस्तकदिमून, कि मौत जब आ जाए एक लम्हा ना आगे न पीछे, ये है कानून तेरे मेरे लिए। नबी का कानून जुदा और वर। शायद आप में कोई कहे नहीं जी नहीं ये तो सब के लिए कानून है, ऐसे नहीं होता है, तेरे और मेरे लिए कानून है। फन के हु माता बलकुम मिनन निसा मसना वसुलासा वरुबा, दो तीन चार शादियां करो। फिन खिफ्तुम अल्ला तादिलू फवाहिदा, अगर डर हो कि अदलो इंसाफ नहीं कर पाओगे तो फिर एक काफी है। यानी हमारा इख्तियार कितना, चार। नबी पाक ने कितनी शादियां की, 11। ये क्या कहा, नहीं ये तुम्हारे लिए है, मेरा यार इन पाबंदियों से आजाद है। इसको कहते हैं मेरे हुजूर का खासा। तुम बाकी उम्मत का बाकी इंसानियत का कानून और नबी का कानून। और यार अगर किसी को शक हो किसी को डर हो किसी को ना पता हो तो मैं उसे बयान कर देता हूँ। हजरत मूसा अलैहि सलाम के सामने हजरत सैयदना इज़राइल अलैहि सलाम गए और जाकर ये भी बुखारी की हदीस है, आए हाय जाकर कहने लगे इरजे ला रब्बिक, चलिए हुजूर तशरीफ ले जाइए, वक्त आ गया है आपका। अब मैं आपसे सवाल पूछना चाहता हूँ, ये जो इज़राइल अलैहि सलाम हजरत मूसा के पास आए थे उनकी रूह कब्ज़ करने के लिए, ऑन टाइम आए थे कि थोड़ी देर पहले या थोड़ी देर बाद आए थे? ऑन टाइम आए थे। तो उन्होंने आकर कहा चलिए जी अपने रब के पास चलिए। फलतम मूसा फफकाना मलकिल मौत, जनाबे मूसा ने लगाया थप्पड़, मलकुल मौत की निकाल दी आंख। मलकुल मौत अपने हाथ पर अपनी आंख को रखकर अल्लाह की बारगाह में गया। अरसल तनीला अब्दिन ला युरीदुल मौता, ऐसे बंदे के पास भेजा मालिक वो तेरे पास आना चाहता ही नहीं है। अल्लाह ताला ने फरमाया ए प्यारे इज़राइल जा जाकर मेरे मूसा को सलाम के और उसे के दा यदकाला मतने सौरन, आगे बढ़ एक बेल की पुष्ट पर अपना हाथ रख, तेरे हाथ के नीचे जितने बाल आएंगे उतने साल हम तेरी जिंदगी को एक्सटेंड कर देंगे। फरिश्ता आया सलाम किया, अल्लाह पाक ये फरमाते हैं अब तवज्जो कीजिए, जनाबे मूसा ने फरमाया फिर क्या होगा, अर्ज किया हुजूर मैं फिर भी आ ही जाऊंगा, जब वो साल पूरे होंगे मैं फिर हाजिर हो जाऊंगा। मेरे नबी पैगंबर हजरत मूसा अलैहि सलाम आपने फरमाया नहीं नहीं मैं अल्लाह के पास जाना चाहता हूँ। अब मसला क्या था, जब जाना ही था तो थप्पड़ क्यों मारा था इज़राइल को, मेहरबानी करेगा, जब जाना ही था तो थप्पड़ क्यों मारा था इज़राइल को, ये मैं पूछना चाहूंगा और बताना चाहूंगा कि ये बात देवबंदियों के पीरो मुर्शिद हैं अनवर शाह कश्मीरी है वहाबी है, लेकिन जुमला साढ़े मसलक का लिखे सर वो आपस में निपटें, लेकिन हमारे मसलक की बात होगी हम तो बयान करेंगे, है जना वहाबी है पर गल तक ओकड़ी लिखी से कहते व इन्नमा फुकियत ऐनहु फकत लियमन कान मलकुल मौत व इल्ला लम दफत السماوات السبع من لطمت غضبه। फरमाते ये तो था फरिश्ता, हजरत मूसा के थप्पड़ का जोर चल गया बर्दाश्त कर गया, वगरना अगर ये थप्पड़ लग जाता सात आसमानों को तो उनके टुकड़े टुकड़े हो जाते। वह इन्नमा गदबहु अलैह, अब सवाल ये था जनाबे मूसा ने थप्पड़ क्यों मारा,
वजह क्या है? फरिश्ते को कौन थप्पड़ मारता है? फरिश्ता तो मर्जी से कुछ करता ही नहीं है, फरिश्ता तो गुनाहों से पाक है, फिर उसको थप्पड़ मारने की क्या रीजन है? फरमाते हैं لأن من سنة ملك الموت بالأنبياء أن يكلمهم بالتخيير. असल वजह यह है, आज इजराइल अपने अंदाज और सुन्नत तरीके से हट गया था, क्यों? कि इससे पहले हर नबी के पास आकर मलकुल मौत की ड्यूटी थी कि वो उसके बात करे और उसे इख्तियार दे, जाना चाहते हो कि रहना चाहते हो, लेकिन आज इसने डायरेक्ट कहा चलिए जी अल्लाह पाक बुला रहे हैं, तो जनाबे मूसा ने थप्पड़ लगा कर कहा वह अखबर जनाबे मूसा को जब डायरेक्ट कहा चलिए तो आपको गजब आ गया, इसलिए आपने क्या किया? थप्पड़ मारा। अब यहां से एक मसला वाजे हो गया, पता चला मूसा नबी ने थप्पड़ मार के बता दिया हम उनमें से तो नहीं कि जब जाओ पकड़ के ले आओ, हम उनमें से हैं जिन्हें इख्तियार दिया जाता। अब गौर करें, अगर मेरे नबी का मुक्तदी उसे इतना इख्तियार है तो इमामुल मुरसलीन को कितना इख्तियार होगा। अच्छा, तो ये है मेरे नबी की पावर, ये है मेरे नबी का इख्तियार। अच्छा, हजरत सैयदना जिब्री सैयदना इजराइल अलैहि सलाम हजरत मूसा अलैहि सलाम के पास आए तो टाइम पे आए थे ना, और टाइम पे आए थे ना, थप्पड़ लगाकर डिले कर दिया काम को। और मुल्ला जी मनो नबियां विच ताकत होनी है, और फिर हजरत अबू बकर सिद्दीक के सामने जब मेरे नबी ने फरमाया अल्लाह ने बंदे को इख्तियार दिया हुआ है, तो जनाब अबू बकर सिद्दीक क्या हो गए? रोने लग गए, उनका रोना बता रहा है उन्होंने इनकार नहीं किया, मान लिया कि वाकई मुस्तफा के पास इख्तियार है, और इन्होंने आखिरत को दुनिया पर तरजीह दी है, यानी आखिरत को चुन लिया है। तो दोस्ताने गिरामी, फिर मैं और आप क्यों ना कहें हमें ये हक बनता है कि हम ये कहें कि तू शाह खूबा तू जाने जाना, तू शाह खूबा तू जाने जाना है चेहरा उम्मुल किताब तेरा, तू शाह खूबा तू जाने जाना है चेहरा उम्मुल किताब तेरा, ना बन सकी है ना बन सके गा, ना बन सकी है ना बन सकेगा मिसाल, को खोल इसकी चीको खोल ले सर खुदा के बंदे तेरा, ना बन सकी है ना बन सकेगा मिसाल तेरी जवाब तेरा। मेरा नबी अल्लाह की जानिब से इख्तियार दिया गया, मेरा नबी मुख्तारे कुल, मेरा नबी मुख्तियार मुख्तारे कुल, नबी में तकवीन का भी इख्तियार है, मेरे हुजूर के सिया भी हजरत काशा मेरे नबी की खिदमत अदर में हाजिर हुए, जंगे ओहद है हजरत उकाशा मेरे नबी की खिदमत में हाजिर, या रसूल अल्लाह आका जी मेरी तलवार टूट गई है, हुजूर कुछ करम फरमाइए मेरी तलवार टूट गई है। भाई हुजूर के पास तलवारों का स्टॉक तो नहीं है, ले आओ दूसरी ले लो। मेरे नबी ने फरमाया काशा तलवार नहीं है, चल वो जो लकड़ी पड़ी है खजूर की टहनी पड़ी है वो उठा के ले आ। हजरत काशा फरमाते हैं अल्लाह की कसम टहनी मैंने खुद उठाई,
मैंने हुजूर के हाथों में पकड़ाई, जब मेरे हाथों से हुजूर के हाथों में गई, उन्होंने जब मुझे पकड़ाई, रब की कसम अब वो खजूर की टहनी नहीं थी, चमकती हुई लोहे की तलवार बन गई थी। ये क्या है भाई? बोलिए ना, ये क्या है? ये इख्तियार है, ये इख्तियार फिर तकवीन है। बिलखसूस ये जो बड़े सैयद कश्मीर के पहाड़ों में भी आपको सैयद मिलेंगे, सहराओं में भी सैयद मिलेंगे। वजह क्या है? वजह ये है कि जो आप बुजुर्गान दीन या हमारे पीछे नस्लें थी ना, जिस गांव में सैयद नहीं होता था वो गांव वाले यही समझते थे असी मंजूसा। क्योंकि हमारे गांव में तो सैयद नहीं, लिहाजा ये दूर दराज जाकर सैयदों से जाकर बच्चे मांग के ले आते, शाह जी अपना पुत्र था उसको पीर बनाकर लाते, और तय होता कि गांव के बड़े नंबरदार के पास इतनी जमीन नहीं होती जितनी उस सैयद के बच्चे। इसीलिए आज भी जो पुराने सरदार जिन गांव में रहते हैं ना, एक गिलानिया दर टको काजमिया दर टको है जी, आप उनकी जमीनें जायदादें देखें वो आम लोगों से बढ़ के। वो लोग क्यों इनके बच्चों को लाते थे? उन्हें तो और कोई काम नहीं होता, कहते थे बस तू संक्रांत ऋण ही छे। इसलिए मैं आपको दावे से कहता हूँ, पाकिस्तान के जितने भी बड़े बड़े कस्बे, किसी बड़े कस्बे में चले जाओ आपको वहां सैयदों के दो तीन घर मिलेंगे। हमारे पहाड़ी इलाके हैं वहां पर भी जिस इलाके में जाओ एक एक कोई ना कोई सैयद जादे का, कोई सैयदों का डेरा, कोई सैयदों का आस्ताना आपको मिलेगा। आज की कौम को क्या हो गया? क्या रसूलुल्लाह का खून खत्म हो गया? मेरे नबी ने तो फरमाया जिस दिन मेरा खून खत्म होगा उस दिन क्यामत आएगी। आज वो जज्बे किधर गए? वो आज अदा, वो आज मोहब्बत में किधर गए? कुछ चीजें वो हैं जो खुद सादाते वाला मर्तबत की तरफ से कमजोरियां हुई। ये मेहराब और मिंबर के मालिक थे, ये मेहराब और मिंबर उनके थे, और उनकी जरूरियात तमाम इलाके वाले पूरे करते थे। अंग्रेज आया, उसने सबसे पहले ये शैतानी का काम किया, उसने कहा किसी सैयद की इज्जत नहीं होगी, किसी आलम दीन की इज्जत नहीं होगी। ये इस वास्ते जितने लतीफे हैं ना कि मौलवियों वास्ते हालत रेडी हो या नहीं, तो मौलवी ना पुत्र खड़े हो कम तो नसीब है नहीं होया, ये सब अंग्रेज के बनाए हुए लतीफे हैं ताकि लोगों के दिलों से उलमा की इज्जत को निकाले। यकूब अलैहि सलाम दे जनाब भेड़िए ने आखिया जी मैं यूसुफ खाता हो तो मैं चौधरी सदी के मौलवी चाहूँ तो तेरहवीं क्यों नहीं आखिया, वो बारहवीं क्यों नहीं आखिया? क्योंकि उस सदी में अंग्रेज की सदी थी और अंग्रेज लोगों के जहनों में उलमा की इज्जत निकालने के लिए इस किस्म के टुकोस्ते डाल रहे और उसी सादात का भी यही अंदाज होता था। अंग्रेज ने सबसे पहले यही काम किया। आपको अंग्रेज ने कोई थोड़ा नुकसान नहीं दिया, उसने 100 साल के अंदर रहकर आपके पूरे के पूरे मजहबी निजाम को डिस्ट्रॉय कर दिया। एक वो वक्त था कि जब स्कूल के अंदर ही साइंस सिखाई जाती थी, मदरसे के अंदर ही स्कूल होता था वहीं पे साइंस होती थी, एक आलम दीन भी होता था, साइंसदान भी होता था, तबीब भी होता था, सब किताबें एक जगह पढ़ाई जाती। अंग्रेज आया, उसने जोरा निजाम शुरू किया, ये अंग्रेजी दलील ये मजहबी दलील, हुण मौलवियां ये पता नहीं इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन के होने ते उन्हें ये पता नहीं कि जरा बजद रे बोल गया एक एक ये पूर्ण है दुआ दुए अपने एक आते हम कामयाबी की जमानत है दुए दुए आला हम कामयाबी हैं। इस वास्ते उम्मत पीछे से पीछे पीछे से पीछे पीछे से पीछे आ रही है। अगर ना क्या समझते हो अल बेरूनी कौन था? साइंसदान है। इब्ने सीना कौन है? साइंस आपकी दुनिया बुनियादी तौर पर उसका आगाज हुआ है। आप जाबिर बिन अय्यान कौन है? इधर तवज्जो रखियो सारे, जाबिर बिन अय्यान कौन है? आपकी सारी किताबों में लिखा हुआ है कीमिया का बानी जाबिर बिन अय्यान है। बानी मौलवी कदे गल असली नहीं दसन लगा क्योंकि अंग्रेज को दसन ही नहीं देता। क्यों? कि जब आप जाबिर बिन अय्यान की हिस्ट्री को बायोग्राफी को पढ़ेंगे तो आप सर पकड़ के बैठेंगे। इसका
इसका मतलब ये कि आज अगर दुनिया के अंदर साइंस की हुकूमत है, आज अगर कीमिया की वजह से एकदम बंद तक दुनिया चली गई है, अगर वो इन तजर्बात की वजह से कहां कहां तक चली गई है, अरे आले मोहम्मद से दूर न हो, इसके पीछे भी फैज मेरे मौलानी के बेटों का। खुद इमाम जाफर सादिक अलैहि सलाम फरमाते हैं, हमारे दादा हुजूर मौला अली पाक आपके फिर आगे जो बोलते हैं, फिर फरमाते मेरे बाबा हैं, वो हमें फरमाया करते थे कि हम आले बैत हैं, अल्लाह ने हमें एक खुसूसी इल्म अता किया है जो हमारे पैरों को नहीं मिलता है, हमारे ही पास होता है, वो क्या है? ये उसी को इल्म कीमिया कहते हैं। ये वही इल्म कीमिया है कि जिससे आज लोहे को सोना, लोग कहते हैं आज तजर्बे हो रहे हैं कि लोहे पास उस वक्त ये इल्म था। मैं जाती तौर पर ऐसे सादात घरानों को जानता हूं कि जिनका ये जाती चीज थी, लेकिन वो अल्लाह के वली थे, वो इन चीजों के तजर्बों में नहीं पड़ते थे। खुदा की कसम मस्जिद में बैठकर कह रहा हूं कि वो सैयद साहब के पास ये कीमिया का राज था कि वो लोहे को सोना बना सकते थे, लेकिन दुनिया से इस कदर बेपहरा थे कि आस्ताने की जरूरियात भी पूरी नहीं होती थी, कहते थे अगर इधर लग गए तो और रह जाएगा, लिहाजा उसी को पकड़े रहे, ये तो कोई चीज नहीं है। और फिर आप फरमाया करते थे कि ये खास उलूम है आले बैत के, जो किसी और के हत्थे नहीं लग सकते हैं। दोस्ताने गिरामी, मैं हैरान होता हूं, मंचियां खरीदने जाते हो तुसी गुजर ते जनाब जाके आते हो फलानी नस्ल दी नहीं ते मांझी लेनी, मैं एक जुमला कहने लगा हूं, पढ़े लिखे लोग आप और बाजारों में जाते हो, कुत्तों की नस्लें फीड उनकी जो पीछे हो वो पूछते हो, इकड़ी नस्ल का कुत्ता है, हजील सेशन है, हाँ फिर ठीक है, वो भाई कुत्ता है ना तो कुत्ता ले आ, मेरे ख्याल है मेरे को इस तो बड़ी कोई गल नहीं है जी, मैं कुत्तियां दी नस्ल ढूंढो, उन्होंने जाकर जर्मन शेफर्ड दी पीछे पूरी हिस्ट्रियां कटो, दो हमारे एक लड़का उसने जर्मन शेफर्ड वो पूरा जो है ना मुझे उसने बताया कि जनाब ये जो मेरा कुत्ता है इसकी पूरी खानदानी हिस्ट्री है, वो मैं कर ना पक पक कर कहने लगा तको, और वाकया तन जनाब उसने पूरे सर्टिफिकेट मुझे दिखाए, उसके जनाब ये असल जर्मन शेफर्ड है, इसकी नस्ल दे खानदानी है, सर्टिफिकेट है इसते। तो मैं उधर ही हैरान रह गया, मैंने कहा ओ मुसलमान कौम, तू कुत्तों की नस्लें पहचानने पड़े लगे, इतना तुझे यकीन है कि कुत्ता भी रखना है ते नस्ली रखना है, वो इंसान दे बच्चे बनो, जे कुत्तियां दी नस्लां ते यकीन है ते बंदियां दी नस्लां ते यकीन कोई नहीं थानू, मैं हैरान हूं इन लोगों पर, इथो जासन ईसाई वाल ली पत्नी उकड़ियां ना नस्लें ना रखे ने, ए फलानी मंजी दा मंजी दी इंती है, ओ यार ए मांज कितने दी आखे जी, डेढ़ लाख ये ए साढ़े चार लाख दी, ओ बंदा दा पुत्तर बन मांजे ना, ओ ए भी मोटी ताजी तो डेढ़ लाख ही ते माड़ी जी है, ए उस आख्या ना नस्ली है, नस्ली दूध ज्यादा देनी है, इधर फायदा ज्यादा होना है, इसका मतलब है इतना मान गए हो कि जे मांज नस्ली होवे ओ फायदा ज्यादा देनी है, तो बंदा नस्ली होवे तो फायदा नहीं देवेगा यार, हालांकि मेरे हुजूर ने खुदा की कसम सदियों पहले फरमाया था अन खैरुकुम नफ्सन व खैरुकुम बैता, मैं हसब में भी बेमिसाल हूं, मैं नसब में भी बेमिसाल हूं, और मेरे नबी ने फरमाया ये मेरी फातिमा है फातिमा, इन्नल्लाहा सम्मतहा फातिमा, अल्लाह ने इसका नाम फातिमा इसलिए रखा है कि फतमहा व फतमा ज़ुर्रियतहा मिनन नार, अल्लाह ने इसे भी जहन्नम से बचा दिया, क़यामत तक आने वाली इसकी सारी ज़ुर्रियत को भी जहन्नम से बचा दिया। तवज्जो है सबकी, इन्हीं कुत्तियां दिया नस्लां मरण वाली है मखलूके, मंजियां ते गायां ते बकरियां दिया नस्लां, ओ निकी टेढ़ी बकरी, मैं उस दिन कहा जी हजरत साहब वो फार्म एक संगीत उठे गया तो मैं कहे निकी जी बकरी कित सुन पे गया आना निकी नी हजूर ये जोड़ा आंदा है साढ़े चौवा लखा का, मेरा खुदा दवा ना ना जी अल्लाह नहीं कसम मैं आने फिर नेट होते मैं वाकई हूँ नेट होते थे क्या थे हो हाय हाय हाय, मतलब इस कौम को मनने ते आमन तब बकरियां भी मान लेने,
उथे ने कदे नहीं आख्या कि इसको तोलो, इसके मुकाबले में वो छत्ते वाली बकरी हो तो बूह भारी है, तो उतरिया चूहां चालिया हजारा दी है, तो यह ढाई चूहां लखा की किधरों आ गई। उथे मनते हो कि नहीं कोई ना कोई क्वालिटी तो है, तो जिन्हों दिन रगों में रसूलुल्लाह का खून है उन्होंने कोई क्वालिटी नहीं है। बोलो उत्थे पता नहीं तुहाडे दिमाग च किहड़े जनाब वाला शैतान दे बच्चे सुन के घोल के पा दिता है, इंसान तो सारे बराबर है, किसी काले को गोरे पर, गोरे को काले पर कोई फौकियत हासिल नहीं है, इल्ला बितकवा। पर अगर तकवा भी होवे और नबी दा खून भी होवे तो फिर इत्थे चुप, इत्थे चुप। जुमला देने लगा रब की कसम, मेरे नबी के सहाबा से बड़ा दीन का पाबंदी करने वाला कोई भी नहीं है। सुनना है आपने, हसने ने करी मैं छोटे छोटे बच्चे हैं, पर यार ये बच्चों को खामोश करा दें यार प्लीज। क्या बात कर रहे थे, हसने ने करी मैन शरीफेन तय्यबेन ताहिरेन नय्यरेन मुताहरेन कमरेन, सरकार के दो शहजादे हसने ने करी मैन, ये जब भी जाते हजरत हुसैन के लिए, हजरत सईदुना फारूक आजम रदी अल्लाह ताला अन्हु ने मुसल्ला छोड़ दिया और इमाम हसन मुज्तबा के लिए हजरत अबू बकर सिद्दीक ने मिंबर से उतर के नीचे आए। हजरत अबू बकर बिन अय्याश रदी अल्लाह ताला अन्हु आप क्या फरमाते हैं, जुमला सुने खुदा दी कसम, आप फरमाते हैं मुझे आसमान से गिरा दिया जाए तो मैं फिर भी यही कहूंगा कि अबू बकर और उमर को अकदमियत हासिल है। इसका मतलब है जना बहु पक्का है, कोई शक शुक किसी बंदे नू नहीं होना चाहिए। लेकिन फरमाते हैं अगर मेरे घर में तीन बंदे आ जाएं, कलर सईदा ले अल्लाह की कसम है, जुमला बहु बड़े मजेदार है, मेरे घर में अगर तीन बंदे आवान अबू बकर उमर और अली, कहते हैं सब तो पहले उठ के मैं हाथ अली दे चुमसा तो उन्ना बिठा सा, उन्ना इस्तकबाल कर सा, हुजूर ठीक हो खरीए ते अबू बकर उमर ना दा नंबर बाद चा सा। एक तरफ क्या करें, अगर आसमान से गिरा दिया जाए तो मैं अकदमियत उनको दूंगा, लेकिन दूसरी तरफ क्या करें, अगर त्रे मेरे घर आ जावन तो मैं सब तो पहले पूछना किस दा कर सा, इस्तकबाल किस दा कर सा, मैं सारे तो ज्यादा प्रोटोकॉल किस दा दे सा। यार ये क्या बात हुई, कहते हैं ले अन्नहु अकरब मिन्हु, वजह ये कि अली इन दोनों से ज्यादा रसूलुल्लाह का करीबी है, नबी का वीर है, नबी के चचा का बेटा है, नबी की बेटी का शोहर है, मुस्तफा का वीर है, नबी के घर में पले पड़ने वाला है, नबी पाक की जान है, हुजूर से अपनी जान के कर बुलाते हैं, इसलिए फरमाते हैं बाकिया में बाद बिठासा तो पूछसा अलिया में पहले। उनको नहीं पता कि शरीयत के कानून क्या है। आज अगर सादात की बच्चों की इज्जत कर दी जाए तो कहते हैं ये उत्तो लेते ने, उत्तो ते नहीं लेते, आए इत्थे ही जमीन च हैं, पर सोनिया इन्हां दियां रगां विच खून मेरे सरकार दी तीर आने दा, इसलिए ना तेना कल कौसर के मानी में एक माना यह भी है, महबूब हमने आपको कसरत औलाद अता फरमाई, तो मेरे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला ने तकवीन का भी इख्तियार अता फरमाया हुआ है। किसका इख्तियार, तकवीन का, जो चाहे कर दें, जिसे चाहे बना दें, जिसे चाहे बिगाड़ दें, जिसे चाहे जन्नत दे दें, जिसे चाहे थोड़ा कर दें, जिसे चाहे ज्यादा कर दें, बस बात को मुकम्मल करूं, जिसे चाहे थोड़ा कर दें, जिसे चाहे फिर बोले, जिसे चाहे थोड़ा कर दें, जिसे चाहे ज्यादा कर दें, ये मेरे नबी के इख्तियार में। हजरत जाबिर के बेटे, इनका वाक्य आपने सुना हुआ, हुजूर की दावत पकाई, बीवी से आकर कहा अल्लाह दिए बंदिए बंदे बंदगानी बंदिए खुदा दिए कर के हो सके कुछ भी नहीं ने, ये थोड़ा जा आटा है तो ये एक बकरी का चूचा है, यानी उस तक आते ने बच्चा है करोट बकरोटा है, बस ये दो ही चीजा ने। वजह साख्या हुजूर हमें दावत दा खाई ऊपर खंदक पे खोदने ते सरकार के पेट पर मैंने पत्थर बंधे हुए देखे हैं, तो मैंने हुजूर को कह दिया, मैंने कहा या रसूल अल्लाह खाना तो संदा मेरे घर है, तो हुजूर फरमाया जा पका ते मैं आना, तो पका चल जल्दी जल्दी कर। उन्हें बकरी कोई ज़िबा की थी, आटा जड़ा सी ते उसनू जनाब
हंडी में डाल दी, बकरी पकने लगी। इतने में हजूर पाक फरमाया, चलो भाई काम छोड़ो सारे, आओ जो ना जाबर दे कार रोटी खाओ, चलो सारे जाबर। हजरत जाबर दी अल्लाह ताला नो फरमाते हैं, मेरा एक साथ उत्ते ते एक मेरा साथ तले। ओए भाई तुसी दसो ना, कार बंदे पंजां दी खाने दी होवे तो बंदा पंजा आ जावे, ते और शे भी कोई ना होवे ते फिर बंदा इज्जत वाला बंदा कितना परेशान। तो जाबर फरमाते हैं, मैं इसा परेशानी परेशानी नसदा नसदा कार आया, बीवी आण के आत्या, ओ अल्लाह दी बंदिए ते हुजूर नाल सारे के नाल, खुदा दी कसम मैं कुर्बान जावां सरकार दी साहबियात ते उनके अकीदों पे कुर्बान। जाबर परेशान है, बाज गल्लां कुड़ियां दे ज़हना च आ जांदियां, जणियां दे ज़हना ही नहीं आउंदियां। हजरत जाबर परेशान है, भाई के बणसी। उनकी बीवी ने कहा, गल सुन, तुदा हुजूर पुछिया सके घर के आई? हां उन्हां ते पुछिया सी एक बकरी है, तो साके ते फिर फिक्र के आई, असां ते नहीं बुलाए ना, जेड़े लेके आ रहे ना इंतजाम ही उन्हां कर रहे आमन। सरकार आ गए, साहब इकराम आ गए, सैकड़ों के हिसाब से तादाद है मेरे नबी के यारों की। मेरे नबी पाक आए, आकर इधर देखियो, वो जिथे आटा सी ना जेड़ा आटा, सरकार अपना लुआब ला के, तो जिड़ी हंडी थी हंडी, उसमें भी हुजूर ने अपना लुआब फेंका, फेंक के सरकार फरमाया, एथो कोई महल दियाँ दो कुड़ियां भी बुला ले जिड़ियाँ रोटी पकावन। साबिया को चाहिए था ना, कहती हुजूर एक किलो दो किलो आटे थे, मैं कली पका ले सा, उन्हें पता है नजर दो किलो आटे। बात मुकम्मल होने लगी, औरतें आ गई, ऐ नाल में ले लिया बुला लिया, चलो नहीं सरकार नाल फरमा फरमाया, कड कड के दई जायो। साहबा इकराम को फरमाया, चलो भाई दो दो चार चार पांच पांच दस दस बंदे होकर मिलकर बैठो, कुलू वाला अजमा, ए खाओ, अड़ियां नहीं त्रोड़नियां, अड़ियां पननियां नहीं, सिर्फ नालो गोश्त लाना है, अड़ियां कठियां कर दो, खाना खाई जाओ। साबा खाते रहे, एक टोली आई खा रही, दूसरी आ रही खा रही, तीसरी आ रही खा रही, जब सब शेर हो चुके, हजरत जाबर फरमाते हैं, मेरे दिल विच आई और हंडियां चेक ते करा कितनी है के। कहते हैं कि मैं फिर दिखी ते मत पूरी सूरी सी, कहते हैं जे मैं चेक ना करदा ना तो विचो निकल लई रहना सी, निकल लई रहना, निकल। अगली गल सुनो, अगली इधर इधर अगली गल सुनो। सैयदा फरमाती हैं, खुदा की कसम, हंडी उसी तरह उबल रही थी, यानी उनकी बीवी वो उसे तरह जोशा विच लगी है हंडी, कहती है मुड़ के तकिया ते ए नहीं समझ आंदी सी आटा पहले ज्यादा सी या आटा हुण ज्यादा। अच्छा अच्छा, ये भी क्या है, ये भी क्या है, इख्तियार फिर तकवीन है। हुण अगली जिहड़ी असल गल आ रही है ना, वो गल कर, अल्लाह के नबी सरवर कौन मकान सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए हड्डियां मेरे नेड़े ले आओ। अल्लाह के नबी ने उस बकरी के ऊपर हड्डियों पे हाथ फेरा, वो बकरी जो है ना, वो हड्डियां जो है ना, वो वापस बकरी बनी, कान झाड़ती हुई खड़ी हुई। हजरत जाबर पकड़ के ले गए, बीवी हैरान होकर कहती है, का अन्ना ही आई है, ओए दिस का अन्ना हाय हाय, ये आई है, ओए ते इंज लगने साडी बकरी दी तरह, मतलब ए तो ता सन को छुड़ी है, पर ये देखो ये जिए। हजरत जाबर फरमाया, का अन्ना ही है, नहीं वल्लाह अन्ना का अन्ना ये नहीं, अल्लाह दी कसम है ए आई बकरी है, अहया रसूलुल्लाह, अल्लाह के नबी ने इसे जिंदा कर दिया है। ये है मेरा नबी, बेमिसल भी है, बेमिसाल भी है, नबी का खानदान भी बेमिसाल, नबी की सूरत भी बेमिसाल। और मिलाद का यही मकसद होता है कि सोने नबी की सोनी सोनी बातें हों और सोने सोने कसीदे पढ़े जाएं। हजरत किबला सैयद आमिर शाह साहब गिलानी और वेनस मोड़ा वेंस, वीनस में पढ़ रहा था, वेंस वेंस सॉरी मोड़ा वेंस, अल्लाह ताला तमाम मोड़े वालों को सलामत रखे। मीलाद जोड़ने का नाम है, इस मीलाद से नस्लें जुड़ी रहती हैं। ए जिस दड़े आंदी, और फिर मैं ये भी कहूँगा, कोशिश किया करें कि गाँव में इज्तिमाई मीलाद करें, क्योंकि उसमें जब इज्तिमाई होते हैं तो सबका एक पूरा फैजान होता है। अकेले भी करो, जिन्हें अल्लाह तौफीक दी हो कल्याण करो, दबदबा के करो,
पर एक तमाम इलाके वाले मिलके, ताकि पता चले कि ये सारे गांव वाले मिलके चाहते हैं हमारे नबी का जिक्र हो। सादात की इज्जत कर, सादात की खिदमत करें, सईदना मुकाबला ना कर। ये हुण गलती है, परेशानी है, शाहरा मां बुलाया तो तुसी आप शुक्रेशी साहब शाहरा बुलाया तो ताने, ऐसे नहीं। हमारे ईमान का तकाजा है मेरे आला हजरत फाजले बरेलवी, इसीलिए तो लिखते हैं तेरी नस्ले पाक में है बच्चा बच्चा नूर का, तू है ने नूर तेरा सब घराना नूर का, व आखिर दावाना अनिलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। रबी जलनी मुकीम सलाती व मिन ज़ुरियती रब्बना व तक़ब्बल दुआ रब्बना ग़फ़िर ली वाले वालिदैया वलिल मोमिनीन यौम यक़ुमुल हिसाब। अल्लाहुम्म रब्बना आतिना फ़िद दुनिया हसनतन व फ़िल आख़िराति हसनतन व क़िना अज़ाबन नार व क़िना अज़ाबल क़ब्रि व क़िना अज़ाबल हश्रि व क़िना अज़ाबल क़र्ज़ि व क़िना अज़ाबल मर्ज़ि व क़िना अज़ाबल जहन्नम व क़िना अज़ाबल मीज़ान। या अज़ीज़ या ग़फ़्फ़ार या रब्बल आलमीन या रसूलुल्लाह उन्ज़ुर हालना या हबीबल्लाह اسم قالنا انني في بحر غم مغرق خذ يدي ساحلنا اشكالنا مالكم ولا। एक मुकम्मल ख़त्म कुरान पाक और ला तादाद मरतबा सूरत यासीन जो हमें मिल की गई। इस महफ़िल पाक का आगाज़ तेरी ला रैब किताब की तलावत से हुआ। सनाखान हज़रात ने अपनी अपनी हाज़िरी पेश की। हज़रत अल्लामा मुफ्ती साहब ने बहुत ही खूबसूरत अंदाज में बयान फरमाया, अल्लाह इस तमाम जिक्र अज़कार को तमाम कलाम पाक को तेरे प्यारे महबूब के वास्ते वसीले से तेरी बारगाह अक़दस में पेश करते हैं, कबूल व मंजूर फरमा। अल्लाह तेरी बारगाह में पेश करने के बाद तेरे प्यारे महबूब हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में हदियतन तोहफ़तन नजरानतन अकीदतन मोहब्बतन आजज़न खुलूसन एहतरामन पेश करते हैं, कबूल व मंजूर फरमा। अल्लाह इस महफिल पाक में जिन जिन हजरात ने दामे दिर में सुखने कदमे हिस्सा डाला उनका हिस्सा अपनी बारगाह में कबूल फरमा कर अपनी शान के मुताबिक अजर व सवाब अता फरमा। अल्लाह जो परेशान हैं उनकी परेशानियां दूर फरमा। अल्लाह जो बीमार हैं बीमार करबला का सदका उनको शिफाई कामला अजलाता फरमा। सबकी रूहानी जिस्मानी बीमारियां दूर फरमा। सबके जान माल औलाद इज्जत आबरू में रहमतें बरकतें वसतें अता फरमा। सबके रिज़्क़ के अलाल में फरवानियां अता फरमा। मालिक मौला जिन जिन हजरात ने मेरे ज़िम्मे दुआएं लगाई हैं तू दिलों के भेद खूब जानता है। सबकी नेक तमन्नाओं नेक इल्तजाओं नेक दुआओं को अपने प्यारे महबूब के मीलाद के सदक़े से अपनी बारगाह में कबूल फरमा। मालिक मौला तू हाजरीन महफिल की दुआओं को इल्तजाओं को तमन्नाओं को नेक तमन्नाओं को अपनी बारगाह में कबूल फरमा। मालिक मौला तुझे तेरे प्यारे महबूब का वास्ता जो भी मुसलमान परेशान है जहाँ जहाँ परेशान है सबकी परेशानियाँ दूर फरमा। मालिक मौला बिलखसूस बिलखसूस तो जहाँ जहाँ मुसलमान जुल्म की चक्की में पिस रहे हैं अल्लाह उनकी हिफाजत फरमा। बिलखसूस फलस्तीन के मुसलमानों की हिफाजत फरमा। अल्लाह फलस्तीन के मुसलमानों की हिफाजत फरमा। गैब के आलम से उनकी मदद फरमा। अल्लाह मस्जिद अक्सा की हिफाजत फरमा। अल्लाह मस्जिद अक्सा की हिफाजत फरमा। अल्लाह तुझे तेरे प्यारे महबूब का वास्ता तू उन ज़ालिमों को नेस्तो नाबूद फरमा। अल्लाह तुझे तेरे प्यारे महबूब का वास्ता हम सबको नमाज पंजगाना की तौफीक अता फरमा। कुरान पाक पढ़ने समझने और उस पर अमल करने की तौफीक अता फरमा। अल्लाह तू हमारी दुआओं को अपने प्यारे महबूब के मीलाद के सदके से अपनी बारगाह में कबूल फरमा। इलाही बहक के बनी फातमा के बरकोल ईमा कुनी खातमा अगर दावत अमरद को निवर कबूल मनो दस्तो दामान आले रसूल वसल्लल्लाहु तआला अला खैर खल्की व नूर अर्शही आले बैतही मुहम्मद वाला अली व असहाबे अजमाइन बिरहमतिका या अरहमुर राहिमीन। अच्छा